السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد و ثنا تعریف و توصیف عظمت اور بزرگی کی بریائی اور بڑائی اللہ رب العزت کے لیے لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا خالق ہے جس کے ہاتھ میں زمین و آسمان ہیں جو عروج و زوال کا مالک ہے جو عزت و ذلت دینے کا اختیار رکھتا ہے اور وہ اپنے اختیار کے استعمال کرتے ہوئے اور وہ اپنے اختیار کا استعمال کرتے ہوئے کبھی افراد کو قوت اور عزت عطا فرماتا ہے کبھی ذلت اور زوال سے ان کو دوچار کرتا ہے. یہی معاملہ وہ قوموں کے ساتھ بھی کرتا ہے. قوموں کو وہ جب چاہتا ہے عزت عروج بلندی اور سرفرازی عطا فرماتا ہے اور جب قومیں اللہ سے کیا گیا وعدہ نہیں نبھاتی اللہ سے کیا گیا عہد توڑ دیتی ہیں اللہ تعالیٰ سے کیے گئے عہد و پیمان کو پس پشت ڈال دیتی ہیں تو اللہ تعالیٰ ایسی قوموں کو ذلیل و خوار کرتا ہے, ان سے اقتدار چھین لیتا ہے, حکومت و طاقت چھین لیتا ہے, ان کو اللہ رب العالمین ذلت و مسکرت سے دوچار کرتا ہے. ایسی ہی ایک قوم کی تاریخ ہم قرآن مجید کی آیات میں پڑھ رہے ہیں. اس قوم کا نام بنی اسرائیل ہے. بنی اسرائیل کون ہے, اللہ تعالیٰ کیا ان کا کیا مقام و مرتبہ تھا, اللہ نے ان کو کن نعمتوں سے نوازا تھا, انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا جواب کس طرح ناشکری سے دیا اور ان کی اس ناشکری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کو ذلت خاری اور اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کو مسکنت اور زوال سے دوچار کیا, یہ پورے واقعات ہم قرآن مجید کی نایتوں میں پڑھ رہے ہیں. اور شروع میں ہی بات میں نے آپ لوگوں سے کہی تھی کہ نایتوں میں بنی اسرائیل کی تاریخ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بنی اسرائیل کی تاریخ کے اس آئینے میں امت محمدیہ کے لوگ اپنا ماضی حال اور مستقبل دیکھیں اور وہ یہ سمجھیں کہ اگر بنی اسرائیل نے اللہ سے کیا گیا وعدہ نہیں نبھایا تو اللہ تعالیٰ نے ان سے حکومت و اقتدار چھین لیا, اللہ تعالیٰ نے ان کو ذلیل و رسوا کیا. تو اگر ہم بنی اسرائیل کے راستے پر چلیں گے تو جس عذاب سے بنی اسرائیل کو دوچار کیا گیا ہم بھی اس سے بچ نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 47 میں اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں, یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل, اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم, میری نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی. نعمتی, میری نعمت کو, انعمت علیکم, جو میں نے تم پر کی. پچھلے درس میں بھی میں نے بتایا تھا, یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل کے لوگوں, اذکروا, یاد کرو, تذکرہ کرو, کس کا, نعمتی, میری نعمت کا. نعمتی میں بات مکمل ہو جا رہی ہے لیکن پھر تاکید کے لیے کہ یہ نعمت جو تم کو ملی تھی یہ تم نے اپنی قوت سے نہیں کمائی تھی, یہ تم نے اپنی طاقت سے نہیں کمائی تھی. اللتی انعمت علیکم, یہ میری نعمت ہے جو میں نے تم کو دی تھی. اصل میں بنی اسرائیل کا بہت بڑا مسئلہ یہ تھا کہ وہ ان نعمتوں کی وجہ سے تکبر اور گھمنڈ میں مبتلا ہو گئے تھے. وہ یہ سمجھنے لگے تھے کہ یہ نعمتیں جو ہم کو ملی ہیں یہ ہم اس کے مستحق ہیں, یہ کوئی ہماری جینز میں اور ہمارے خون میں, ہماری نسل میں کوئی ایسی برتری ہم کو حاصل ہے جس کی وجہ سے یہ نعمتیں ہم کو دی گئیں. تو اللہ تعالیٰ بار بار اس بات کو یاد دلاتا ہے کہ جو نعمتیں تم کو ملی تمہاری اپنی نسل کی وجہ سے یا تمہاری جینز میں کوئی ایک برتری تھی, تمہاری نسل میں, تمہارے خون میں کوئی برتری تھی, تمہارے خاندان میں کوئی برتری تھی, اس وجہ سے ان نعمتوں سے تم کو سرفراز کیا گیا. اس غلط فہمی میں مت رہنا. تم کو جو نعمتیں ملی ہم نے تم کو دی. نعمتی, ہماری نعمت, اللتی انعمت علیکم, جو ہم نے تم کو دی تھی, یہ ہم نے, ہماری دی ہوئی نعمت تھی. اور پھر یہ کہ جب ہم نے نعمت دی ہے تو ہم اس کو چھیننے کا بھی اختیار رکھتے ہیں. تم ہمارے ساتھ کیے گئے وعدے نہیں نبھاؤ گے, ہمارے نبیوں کو قتل کرو گے,
हमारे अहकाम को अपनी पीठ के पीछे डाल दोगे, हमारे फरामीन पर अमल नहीं करोगे, हमारी उतारी हुई किताब नाफिज नहीं करोगे, हमारे कवानीन को भुला दोगे, तो फिर हम अपनी दी हुई नेमत के बारे में इख्तियार रखते हैं कि उसको छीन लें। तो ये अल्लाह ताला याद दिला रहा है बनी इसराइल को कि ऐ बनी इसराइल, याद करो उन नेमतों को जो हमने तुम पर की। मैंने बताया था नेमती गर्चे वाहिद है, लेकिन क्योंकि वाहिद जो है वो जब मुजाफ होकर के आता है तो उसके अंदर जमा के माने पैदा हो जाते हैं। तो मेरी नेमतों को याद करो, अल्लती अनअमत अलैकुम, जो मैंने तुम पर की, वो अन्नी फज़लतुकुम अलल आलमीन। बंदा जब अल्लाह की नेमतों को याद करता है तो इस बात का बहुत कम इम्कान होता है कि फिर वो उन नेमतों को लेकर के किसी तरह के तकब्बुर या हसद में मुब्तला हो। वो ये याद रखता है कि ये नेमतें जो भी हैं ये अल्लाह ताला के देने की वजह से मुझको मिली हैं, अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाई है, तो फिर मुझे ये जेब नहीं देता कि मैं इन नेमतों पर इतराऊं, इन पर घमंड करूं, इन पर तकब्बुर करूं। तो अल्लाह इनका सबसे बड़ा मसाला क्योंकि तकब्बुर का था, हसद का था, इसलिए इनको बार बार अल्लाह ताला याद दिला रहा है। इससे पहली वाली आयतों में भी यही बात कही गई, इस आयत में भी यही बात की जा रही है कि ये नेमतें जो थी ये हमने तुमको दी थी, लिहाजा इस पर किसी तरह का घमंड करना, इस पर इतराना, इस पर फख्र करना, इसकी बुनियाद पर दूसरे लोगों को नीचा समझना, उनको कमतर समझना, ये तुमको जेब नहीं देता। अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, और हमने तुमको जमानों पर जहानों पर फजीलत दी। आलमीन आलम की जमा है, अन्नी फज्जलतुकुम, अल्लाह ताला सिर्फ फज्जलतुकुम कहता तो भी बात काफी हो जाती, लेकिन अल्लाह ने फरमाया अन्नी फज्जलतुकुम। अन्नी में जोर है, ताकीद के लिए आया है अन्नी, क्योंकि फजल तू में जो अना की जमीर है उससे भी बात वाजे हो जाती कि हमने तुमको फजीलत दी सारे जहानों पर, लेकिन अल्लाह ने फरमाया वो अन्नी फजल तुकुम। अन्नी जो है वो फजल तू में जो अना की जमीर थी उसमें ताकीद पैदा करने के लिए लाया गया कि हम ही थे जिसने तुमको सारे जहानों पर फजीलत दी, यानी जो फजीलत तुमको मिली, जो मकाम तुमको मिला, जो मरतबा तुमको मिला, वो तुमने खुद नहीं कमाया, वो अल्लाह ताला के देने से तुमको मिला। अल्लाह ने फरमाया वो अन्नी फजल तुकुम अलल आलमीन, हम ही थे, यानी आप देखें एक होता है फजल तुकुम आलमीन, हमने तुमको सारे जहानों पे फजीलत दी। अन्नी लाने से असल में फिर वही बात जो अनाम तो अलैकुम में थी वो अन्नी में भी आई कि हम थे तो तुमने हम वो थे जिन्होंने तुमको फजीलत दी, हम ही ने तुमको फजीलत दी सारे जहानों पर, अगर हम फजीलत ना देते तो तुम अपने आप से उस फजीलत को हासिल नहीं कर सकते थे। तो अल्लाह ने बनी इसराइल से कहा कि अल्लाह की नेमतों को याद करो, और याद करो अल्लाह ताला ने तुमको सारे जहानों पर फजीलत दी मुख्तलिफ। अब ये एक सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि जो मत ये बनी इसराइल जो कहा गया कि तुमको सारे जहानों पर फजीलत दी, तो क्या इसका ये मतलब है कि बनी इसराइल दुनिया में पैदा होने वाली तमाम कौमों में सबसे अफजल है, तमाम उम्मतों में सबसे अफजल है? तो जाहिर सी बात है कि ये बात कि बनी इसराइल दुनिया की सारी कौमों में सबसे अफजल है ये बात दुरुस्त नहीं है, और ये बात भी मुत्तफक अलैह है कि उम्मत मोहम्मदिया बनी इसराइल से ज्यादा अफजल है। उम्मत मोहम्मदिया दुनिया में पैदा होने वाली सारी उम्मतों में सबसे अफजल है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कुन तुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम सबसे बेहतरीन लोग हो जिनको पैदा किया गया है लोगों के लिए, निकाला गया है, मबूस किया गया है लोगों के लिए। तअमुरून बिल मारूफ, तुम लोगों को भलाई का हुक्म देते हो, वतनहौन अली मुनकर, और लोगों को बुराई से रोकते हो। तो उम्मत मोहम्मदिया को खैर उम्मत कहा गया, सारी उम्मतों में सबसे अफजल उम्मत, और जब खैर उम्मत कहा गया तो इसमें हर उम्मत दुनिया की आ गई, हत्ता कि बनी इसराइल से भी अफजल अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। क्यों? क्योंकि तुमको अब अल्लाह ने आगे जो है वो इस उम्मत की अफजलियत की वजह और उसका सबब भी बयान फरमा दिया कि तुमको लोगों के लिए मबूस किया गया है, तुम भलाई का हुक्म देते हो, बुराई से रोकते हो, अल्लाह पे ईमान रखते हो। वलौ आमना अहलुल किताबी लकाना खैरल लहुम, और अगर अहले किताब ईमान ले आते तो ये उनके लिए बेहतर होता। यानी अब अल्लाह के नबी सल्लम के आने के बाद अगर कोई खैर उम्मत में शामिल होना चाहता है तो उसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी उतारी हुई शरीयत पर, आपके लाए हुए दीन पर ईमान लाना पड़ेगा। और अहले किताब भी अगर ईमान लाएंगे तो उनके लिए बेहतर होगा, अगर वो ईमान नहीं लाएंगे तो फिर इस खैर उम्मत में वो शामिल नहीं हो सकते। तो कुरान की आयत बहुत सरीह है, अल्लाह के नबी सल्लम की बहुत सारी हदीसें हैं जिनसे ये पता चलता है कि उम्मत मोहम्मदिया सारी उम्मतों में सबसे अफजल है। मसलन हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये रिवायत पर भी है, सही बुखारी की रिवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते नहनुल आखिरून अस्साबिकून यौमल क़ियामा, कि दुनिया में तो हम सबसे आखिर में आने वाले लोग हैं। अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया दुनिया में हम सबसे आखिर में आने वाले लोग हैं, अस्साबिकून यौमल क़ियामा, लेकिन क़यामत के दिन हम सबसे आगे होंगे। दुनिया में हम
सबसे आखिर में आए हैं। अल्लाह के नबी सल्लम की बेशक सारे नबियों में सबसे आखिर में हुई, अल्लाह के नबी सल्लम की उम्मत सबसे आखिरी उम्मत है, लेकिन कयामत के दिन सबसे आगे आगे होंगे। और जो अहले किताब हैं उनको किताब हमसे पहले दी गई। मामला सिर्फ इतना है कि जो यहूद व नसारा थे और हम थे, तो यहूद व नसारा को किताब हमसे पहले दी गई, लेकिन मकाम और मर्तबे में हम उनसे बुलंद हैं। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस है, सही ये सुनन इब्ने माजा की रिवायत है। अल्लाह के फरमाते हैं, इन्नकुम वफ़ैतुम सबईना उम्मा अंतुम खैरुहा व अकरमुहा अलल्लाह, कि दुनिया में 70 उम्मतें हैं और तुम्हारे साथ उम्मतों की तादाद 70 पूरी हो गई, यानी तुमसे पहले 69 उम्मतें थी, तुमको मिला करके 70 उम्मतें पूरी हो गई। अंतुम खैरुहा, तुम में सबसे ज्यादा बेहतर हो, वो अकरमुहा अलल्लाह, और अल्लाह के यहाँ सबसे ज्यादा बाइज्जत हो। तो इस हदीस से भी ये पता चला कि उम्मते मोहम्मदिया जो 70 उम्मतें दुनिया में आई, उनमें उम्मते मोहम्मदिया सबसे अफजल, अल्लाह के यहाँ सबसे बाइज्जत है। इसके अलावा अल्लाह के रसूल की मशहूर हदीस है, खैरुन नास करनी सुमल्लदीन एलूनहुम, सबसे बेहतरीन लोग मेरे जमाने के हैं, उसके बाद जो उनके बाद वाला जमाना है, उसके बाद जो उनके बाद वाला जमाना है। ऐसी बहुत सारी आयात और अहादीस हैं जिनसे ये पता चलता है कि उम्मते मोहम्मदिया बनी इसराइल से अफजल है। तो सवाल ये पैदा होता है, अगर उम्मते मोहम्मदिया बनी इसराइल से अफजल है तो कुरान मजीद में इस जो आयत आया है, ये जो आयत आई है, इसकी हम क्या तावील करेंगे? अल्लाह ताला फरमा रहे कि हमने तुमको सारे जहानों पर फजीलत दी, जबकि हदीसों से तो ये पता चल रहा है और कुरान की दूसरी आयतों से पता चल रहा है कि बनी इसराइल को उम्मते मोहम्मदिया पर फजीलत नहीं दी गई। तो उसका जवाब ये है कि ये जो अलल आलमीन है, इसका मतलब ये है कि बनी इसराइल को अपने जमाने के लोगों में जो आलमीन थे, उनके जमाने में जो कौमें थी, उनके जमाने में जो उम्मतें थी, उन पर फजीलत अता फरमाई गई, ना ये कि हर जमाने की उम्मतों पर फजीलत अता फरमाई गई। तो हम ये कहेंगे कि जो फजलतकुम अलल आलमीन है, जो इसका उमूम है, इसको हम हदीसों से खास करेंगे और हम ये कहेंगे कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो फरमाया कि सारे जहानों पर फजीलत दी, तो इससे मुराद ये है कि अपने जमाने के सारे जहानों पर फजीलत दी। और कुरान की कुछ आयतें इससे पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनी इसराइल को सारे जमाने के उम्मतों पर फजीलत नहीं दी थी, बल्कि अपने जमाने की उम्मतों में वो सबसे अफजल उम्मत थी, और उम्मत मोहम्मदिया बहरहाल बनी इसराइल से अफजल है। तो एक जवाब तो ये दिया जाएगा, बाद मुफस्सिरीन ने दूसरा जवाब ये दिया, नहीं इस पर तो इत्तेफाक है कि उम्मत मोहम्मदिया बनी इसराइल से अफजल है, लेकिन इस आयत की तावील के बारे में इख्तिलाफ है। तो कुछ लोगों ने कहा कि ये सिर्फ उनके जमाने के लोगों के बारे में बात हो रही है, कि बनी इसराइल के जमाने के जो लोग थे, उनके जमाने की सारी कौमों में अल्लाह ने उनको अफजल करार दिया, अल्लाह ताला ने उनको फजीलत अता फरमाई। दूसरा एक कौल बाद मुफस्सिरीन ने ये कहा है कि यहाँ फजलतुकुम अलल आलमीन से मुराद ये है कि बाज ऐसी चीजें हैं जिनमें तुमको हर जमाने की तमाम कौमों पर फजीलत दी गई, यानी अगर जमाने को महदूद और लिमिटेड ना माने, सारे जमाने के लिए माने, तो उम्मत मोहम्मदिया पर भी फजीलत दी गई है, लेकिन सारी चीजों में फजीलत नहीं गई दी गई, बास चीजों में फजीलत दी गई, यानी बास चीजें ऐसी इस उम्मत को अता फरमाई गई जो दूसरी किसी उम्मत को कयामत तक नहीं दी गई, मैं इनसे पहले कभी दी गई। यानी एक कौल तो यह है कि ये सिर्फ उनके जमाने के लिए खास है, दूसरा कौल ये है कि उम्मते मोहम्मदिया पर भी इनको फजीलत दी गई है, लेकिन ये फजीलत उमूमी नहीं है बल्कि खास चीजों में फजीलत दी गई है। मसलन अंबिया की कसरत जैसी इस उम्मत के अंदर हुई, इस कौम के अंदर हुई, वो किसी और कौम के अंदर नहीं हुई। तो अंबिया की कसरत के लिहाज से जो फजीलत बनी इसराइल को हासिल है, जाहिर सी बात है वो उम्मत मोहम्मदिया को नहीं हासिल है। उम्मत मोहम्मदिया के एक ही नबी है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बनी इस्माइल में सिर्फ एक नबी है, जबकि बनी इसराइल में बहुत कसरत से अंबिया आए। तो अंबिया की कसरत है, या दूसरी कुछ एक बाज मोजज़ात जो इनको दिए गए, वो मुराद हो सकते हैं कि बाज फजीलतें बास चीजों में तो इनको सारे जहानों पर फजीलत दी गई, लेकिन उमूमी फजीलत उम्मत मोहम्मदिया को हासिल है। बहरहाल ये दो अकवाल हैं जिसमें से उलमा ने, हाफिज इब्न कथीर ने, मौला वगैरह ने पहले कौल को राजी करार दिया है, और वही ज्यादा सही लगता है कि बनी इसराइल को अपने जमाने की कौमों पर बहुत फजीलत दी गई, सबसे अफजल बनाया गया, लेकिन मामला ये हुआ कि इन फजीलतों को पाने के बावजूद बनी इसराइल इन फजीलतों पे बाकी नहीं रही। अल्लाह ने उनका मकाम बहुत बुलंद किया, लेकिन उस मकाम की बुलंदी पर वो फायज नहीं रह सके, अपनी बदअमली की वजह से, अपनी बदहदी की वजह से, अल्लाह ताला की नाफरमानियों की वजह से अल्लाह ने उनसे उनका वो मकाम छीन लिया। अल्लाह ने कुरान मजीद में इसका जिक्र मुख्तलिफ आयतों में किया है, मसलन सूरह बय्यिना की आयत है, इन्नल्लज़ीना कफरू मिन अहलिल किताब वल मुशरिकीन फी नारी जहन्नम खालिदीन फीहा उलाइका हुम शर्रुल बरिया, सूरह बय्यिना आयत नंबर 6। अल्लाह फरमाते हैं, इन लदीना कफरू, बेशक इन लोगों ने कुफ्र किया, मिन अहले किताबी, अहले किताब में से,
والمشرکین اور مشرکوں میں سے فی ناری جہنما وہ جہنم کی آگ میں جائیں گے خالدین فیہا اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اولئک ہم شر البریہ اللہ نے فرمایا یہ بدترین مخلوق ہیں بدترین مخلوق تو اللہ تعالیٰ نے مقام تو ان کو یہ دیا تھا کہ فضلتکم علی العالمین ہم نے تم کو سارے جہانوں پر فضیلت دی ہے لیکن جب انہوں نے اللہ سے کیے گئے وعدے نہیں نبھائے اللہ کے انبیاء کو قتل کیا حق کا انکار کیا اللہ کی آیتوں کا انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس عظیم مقام سے ہٹا کر کے بدترین مخلوق کا خطاب دیا بدترین مخلوق ہیں اسی طرح سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ کہ اللہ رب العالمین نے ان پر ذلت کمزوری بے بسی لاچاری محکومیت مغلوبیت اللہ نے ان پر طاری کر دی ان کو اللہ رب العالمین نے ذلیل کر دیا اور اللہ تعالیٰ کے غضب کا وہ شکار ہوئے کیوں کیونکہ انہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا اللہ کے نبیوں کو بغیر حق کے قتل کیا انہوں نے نافرمانیاں کی حدوں کو تجاوز کیا تو ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ نے ان کو فضیلتیں چھین کر کے ان سے ان کو ذلت اور مسکنت کا اللہ رب العالمین نے نشان بنا دیا اسی طرح سورہ آل عمران میں اللہ نے فرمایا وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ أَيْنَمَا سُقِفُوا إِلَّا بِحَبْلٍ مِّنَ اللَّهِ وَحَبْلٍ مِّنَ النَّاسِ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الْمَسْكَنَةُ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ الْأَنبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ اس آیت میں بھی وہی بات کہی گئی کہ اللہ نے ان کو ذلیل و خوار کیا اللہ تعالیٰ نے اپنے غضب کا شکار کیا ان پر مسکنت اللہ تعالیٰ نے طاری کر دی کیوں کیونکہ انہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا انبیاء کو قتل کیا اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اللہ کی طے کی ہوئی حدوں کو تجاوز کیا تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو اپنی نعمتیں یاد دلاتے ہوئے کہا کہ ذرا یاد کرو اللہ نے کیا کیا فضیلتیں تم کو عطا فرمائی کیسی کیسی نعمتیں تم کو دی اور تم نے کیسے کیسے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی یعنی ایک تو اللہ کی نافرمانی ویسے شدید گناہ ہے لیکن اللہ کسی قوم پر خوب فضیلتیں کرے اس کے باوجود وہ نافرمانی کرے تو اس کی نافرمانی کا گناہ زیادہ بڑا ہو جاتا ہے اس کا جرم زیادہ شدید ہو جاتا ہے اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتوں سے نوازا اس کے باوجود اس نے اللہ کی نافرمانی کی تو پھر اللہ کی نعمتوں کی وجہ سے اس کی نافرمانی کا گناہ ناشکری میں تبدیل ہو جاتا ہے اور زیادہ شدید ہو جاتا ہے اللہ ان کو یاد دلا رہے وَاتَّقُوا يَوْمًا اور ڈرو اس دن سے لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا جس دن کوئی نفس کسی نفس کے لیے کافی نہیں ہوگی وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ کوئی نفس کسی نفس کی طرف سے کافی نہیں ہوگی اس کو بدلہ نہیں دے سکے گی وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ اور کسی کی شفاعت قبول نہیں کی جائے گی وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ اور نہ کسی سے بدلہ لیا جائے گا فدیہ لیا جائے گا وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ نہ کسی کی مدد کی جائے گی اللہ نے پچھلی آیتوں میں اہل کتاب کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ اللہ رب العالمین وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ صرف اللہ تعالیٰ سے ڈرو اللہ کے علاوہ کسی اور سے مت ڈرو ان آیتوں میں اللہ رب العالمین فرما رہا ہے کہ تم ابھی دنیا میں تو اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈر رہے ہو لیکن اس بات کو یاد رکھو دنیا دارالجزا نہیں ہے دنیا دارالامتحان ہے ممکن ہے دنیا میں اللہ کی نافرمانیاں کر کے تم اللہ رب العالمین کے پکڑ سے اللہ رب العالمین کے عذاب سے بچے ہوئے ہو لیکن یہ مت بھولو کہ اللہ تعالیٰ نے حساب و کتاب کا ایک دن متعین کر کے رکھا ہوا ہے وَاتَّقُوا يَوْمًا خاص طور پہ اس دن سے ڈرو ڈرنا تو تم کو اس سے بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو تمہارے گناہوں کی سزا تم کو دنیا میں بھی دے دے اور دنیا میں تو اللہ تعالیٰ ایک سزا دے گا لیکن وہ دن جو قیامت کا دن ہوگا وہ سخت ترین دن ہوگا اس دن اللہ تعالیٰ ایسا غضبناک ہوگا جیسا وہ کبھی غضبناک نہیں ہوا اس دن اللہ سزائیں دے گا جہنم میں ڈالے گا تو اس دن سے ڈرو جب کوئی کسی کو نفع نہیں دے سکے گا نہ ہی تجزی ہم کہتے ہیں نا جزاک اللہ خیرا اللہ تعالیٰ تم کو بہترین بدلہ دے تو اسی بات سے کہا جا رہا ہے وَاتَّقُوا يَوْمًا یعنی اللہ کی نعمتوں کو یاد کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے طے کردہ اس دن سے بھی ڈرتے رہو جب کوئی نفس کسی نفس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا پائے گی تو اللہ تعالیٰ نے یہ خاص طور پہ نعمتوں کا ذکر کرنے کے بعد اس بات کو قیامت کو اس لیے خاص طور پہ یاد دلایا ہے تاکہ تم یہ نہ سمجھ سکو کہ اللہ نے تم پر بڑی نعمتیں کی ہیں تو اب تم جو بھی نافرمانی کرو اللہ تعالیٰ کے تمہاری پکڑ نہیں ہوگی تو اللہ نے تم پر بہت نعمتیں کی لیکن نعمتوں کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو آزاد کر دیا اصل میں بنی اسرائیل جو ہے وہ اس گھمنڈ میں اور اس غلط فہمی میں مبتلا ہو گئی
कि हम अल्लाह ताला की बहुत चहेते हैं, अल्लाह ने हम पर इतना इनाम किया है, नानु अबनाउल्लाहि व अहिब्बाउहु, कि हम अल्लाह के महबूब हैं, अल्लाह ताला के बच्चे हैं और हम अब जहन्नम में नहीं जाएंगे। उनको ये लगने लगा कि हम जहन्नम में नहीं जाएंगे और अगर जहन्नम में चले भी गए तो बहुत कम दिनों के लिए जाएंगे। उनको लगा हम जुल्म करें, हम तुगयानी करें, हम नाफरमानी करें, हमारी कोई पकड़ नहीं होने वाली। लैस अलैना फिल उम्मीयीना सबील, कहा करते थे ये जो उम्मी है गैर अहली किताब है, इनसे हम जुल्म करें, ज्यादती करें, हमारी इस पर कोई पकड़ नहीं है और हम जहन्नम में जाएंगे नहीं। और लन तमस्सना नारु इल्ला अय्यामा मादूदा, अगर थोड़े दिन के लिए चले भी गए, अगर चले भी गए जहन्नम में तो थोड़े दिन के लिए जाएंगे। अल्लाह बता रहा है कि अल्लाह ताला का इंसाफ अटल है, अल्लाह ताला का अदल अटल है और कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन तुमको तुम्हारे ऊंचे मकाम की वजह से छोड़ नहीं देगा अगर तुमने अल्लाह से किए गए वादे को नहीं निभाया। वत्तकुयौमन, डरते रहो उस दिन से, ला तज्जी नफ्सुन अन नफ्सिन शैआ, जब कोई नफ्स किसी नफ्स को बदला नहीं देगी, नफा नहीं पहुंचा सकेगी, शैआ थोड़ा सा भी, नफ्सुन नकरा है, शैअन भी नकरा है। और तज्जी किसको कहते हैं, तज्जी का मतलब होता है ला तजलिबु नफअन वला तदफउ ज़र्रन, कि उस दिन ना कोई नफ्स किसी नफ्स को फायदा पहुंचा सकेगी और ना उसको नुकसान से बचा सकेगी। ला तज्जी एक उस दिन, यौमन को नकिरा लाया है ताजीम के लिए, यानी अरबी में कभी कभी किसी चीज को बड़ा बताने के लिए उस पर जो तनवीन लगा देते हैं, दो जबर दो जेर दो पेश, इसको नकिरा कहते हैं। तो नकिरा लाने से कभी कभी, नकिरा लाने के बहुत सारे मकासद होते हैं, उसमें से एक मकसद होता है ताजीम। तो यौमन को कयामत के दिन को नकिरा लाया गया है उसकी अजमत की वजह से, यानी वो बहुत अजीम दिन होगा, सबसे अजीम दिन होगा दुनिया के दिनों में, तो वो क्योंकि वो बहुत अजीम दिन होगा इसलिए उसको नकिरा वहां पर जिक्र किया। लातत जी नफसुन, नफसुन को नकिरा लाए हैं क्योंकि उसके अंदर उमूम का माना पैदा करने के लिए, कि कोई नफ्स अन नफ्सिन, किसी नफ्स को कुछ भी शयन भी नकरा लेकर के आए हैं, ये बताने के लिए कि किसी भी थोड़े से मामले में भी ना कोई नफा पहुंचा सकेगा ना कोई नुकसान पहुंचा सकेगा कोई भी नफ्स, ताकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी, जो अल्लाह ताला के सबसे महबूब हैं, सबसे चहेते हैं, वो भी किसी को नफा या नुकसान पहुंचाने की का इख्तियार अपनी तरफ से नहीं रखेंगे, इल्ला ये कि अल्लाह ताला किसी के बारे में किसी को इजाजत दे दे तो अल्लाह के रब्बुल आलमीन की इजाजत से वो अभी इंशाल्लाह बात आगे आएगी कि कोई सिफारिश कर सकेगा, लेकिन बगैर अल्लाह ताला की इजाजत के, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से इजाजत के बगैर कोई नफ्स किसी नफ्स को जर्रा बराबर फायदा नहीं पहुंचा सकेगी। हर वो अल्लाह ताला कुरान में फरमाया वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़रा, उस दिन कोई किसी के गुनाह का बोझ नहीं उठाएगा, हर किसी को अपना बोझ खुद उठाना है, हर किसी के हाथ में उसका नाम आमाल दिया जाएगा, उसको खुद अल्लाह ताला की बारगाह में हाजिर होकर के अपने अमाल का हिसाब किताब करना है, हत्ता कि वो शैतान जिसके बहकावे में आकर के इंसान गुनाह करता है, वो शैतान भी इंसान से ताल्लुक खत्म कर लेगा। लोगों के झूठे माबूद जिनके लिए वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का की तौहीद छोड़ देते हैं, वो झूठे माबूद भी काम नहीं आएंगे, कोई दुनिया में काम नहीं आने वाला आखिरत में। सारे यौम अल्लाह ने फरमाया फला अनसाब बैनहुम, कयामत के दिन कोई किसी का नसब बाकी नहीं रह जाएगा, यानी आप सोचिए सबसे करीब तरीन ताल्लुक एक माँ का अपने बच्चे के साथ होता है, माँ अपने बच्चे से गाफिल हो जाएगी, दूध पीते बच्चे से गाफिल हो जाएगी, यानी माँ का ताल्लुक बच्चे से होता है और बच्चा जब दूध पीता हुआ तो यानी दुनिया में सबसे करीबी ताल्लुक अगर किसी का बताया जा सकता है, कोई रिश्ता जिसकी मिसाल दी जा सकती हो तो वो माँ का रिश्ता है उस बच्चे से जिसको जो दूध पीने वाला हो, लेकिन माँ अपने दूध पीते बच्चे से गाफिल हो जाएगी, हर रिश्ता टूट जाएगा, वहां कोई किसी को फायदा नहीं पहुंचाएगा, लोग एक दूसरे को देख करके भागेंगे। यौम यफिरुल मर्उ मिन अखी व उम्मीही व अबीही व साहिबतीही व बनी, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उस दिन भागेगा, यफिरुल मर्उ मिन अखी, आदमी अपने भाई को देख करके भागेगा, यानी अरबों के खास पस मंजर में देखें तो कबीले की अहमियत ऐसी होती थी कि भाई अपने भाई के लिए खड़ा हो जाता था, जान तक देने के लिए तैयार होता था, लेकिन वहां भाई भाई काम नहीं आएगा। व उम्मीही व अबी, आदमी अपनी माँ को देख करके भागेगा, बाप को देख करके भागेगा, हर हर रिश्तेदार को देख करके भागेगा, हर ताल्लुक खत्म हो जाएगा, हर इंसान को अकेले अल्लाह के हुजूर में खड़े होकर के अपने आमाल का हिसाब देना है, इसके लिए इंसान को हमेशा तैयार रहना चाहिए, वहां सिर्फ इंसान का अमल उसके काम आएगा, उसका ईमान उसके काम आएगा, उसका सही अकीदा उसके काम आएगा, इसलिए हर इंसान को देखते रहना चाहिए कि उसने कहीं इन दुनिया के मोहब्बतों के सिले में गुनाह की बोझ को तो अपने कंधे पे नहीं लाद के रखा हुआ है। यानी हम दुनिया में क्यों बहुत सारे गुनाह करते हैं, इन्हीं रिश्तों की वजह से, बाप का रिश्ता, माँ का रिश्ता, बेटों का रिश्ता, बीवी का रिश्ता, जायज रिश्ते नाजायज रिश्ते, इन रिश्तों की मोहब्बत में हम अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, पर ये रिश्ते कयामत के दिन नहीं काम आने वाले, बल्कि रिश्ते तो दुनिया में टूट जाते हैं,
एक बाप का बेटे के साथ रिश्ता कब तक रहता है, जब तक सांसें सलामत है, सांसों की डोर टूटी और उसके बाद बाप बेटे का नहीं रह जाता, बीवी शोहर की नहीं रह जाती, भाई भाई का नहीं रह जाता। बीवी कितनी भी मोहब्बत करती हो, शोहर को जब कब्र में डाला जा रहा होता है तो उसके साथ जाकर के कब्र में नहीं लेट जाती। बेटा बाप से कितनी भी मोहब्बत करता हो पर बेटा जाकर के बाप के साथ कब्र में नहीं लेट जाता। रिश्ते तो दुनिया ही के अंदर खत्म हो जाते हैं। इसलिए हर इंसान को ये याद रखना चाहिए कि कहीं ये रिश्ते जो दुनिया में हम इन्हीं रिश्तों के लिए अल्लाह की नाफरमानियां करते हैं। अपने बेटों के लिए बड़ी जायदाद छोड़ करके जाना है तो हलाल और हराम की परवाह नहीं करते, अपनी बीवी को ऐश और इशरत के सामान फराहम करने तो हलाल और हराम की परवाह नहीं करते। लोगों की निगाहों में अपनी इज्जत बढ़ानी है, अपना वकार बढ़ाना है तो हम फजूल खर्चियां करते हैं, अल्लाह की नाफरमानियां करते हैं, शादी में, निकाह में, मुख्तलिफ मौकों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानियां करते हैं ताकि लोगों की नजर में हमारी इज्जत बढ़ जाए, लोगों की नजर में हमारा वकार बढ़ जाए, हमारी कद्र बढ़ जाए, हमारा मकाम बढ़ जाए। कयामत के दिन ये लोग काम नहीं आने वाले, कयामत के दिन ये बीवी काम नहीं आने वाली, कयामत के दिन ये बच्चा काम नहीं आने वाला, कयामत के दिन आपका अपना अमल काम आने वाला है। इसलिए हर आदमी को ये सोचना चाहिए कि उसने कहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुजूर में वो नाफरमानियों का बोझ तो अपने कंधों पर नहीं लाद दिया इन्हीं लोगों की मोहब्बत में, जो कब्र में भी, कब्र तक भी हमारे काम नहीं आने वाले। यानी दुनिया में इन इंसानों को अपने इर्द गिर्द के रिश्तेदारों और अपने दोस्त और अहबाब की नजर में अपनी इज्जत बढ़ाने के लिए हम कितनी अल्लाह की नाफरमानियां करते हैं, पर ये दोस्त, ये अहबाब, ये रिश्तेदार, ये हमारे जान पहचान के लोग, ये कब्रिस्तान में भी हमको याद नहीं रखते। मैंने कितनी मरतबा ये देखा है कब्रिस्तान में जब इंसान को कब्र में डाला जा रहा होता है, मुश्किल से 2, 5, 10, 8 लोग होते हैं जो उसके कब्र के गिर्द खड़े होते हैं, उसका तस्करा कर रहे होते हैं, उसकी बात कर रहे होते हैं, उसकी कब्र तैयार कर रहे होते हैं, बाकी वो सारे उसके पहचान वाले जो कब्रिस्तान में उसकी जनाजे की नमाज पढ़ने के लिए, उसकी तदफीन करने के लिए आए हैं, वो जमाते बना करके, गिरोह बना करके, वो हल्के बना करके गुफ्तगू में मशगूल होते हैं। और वो जो कब्रिस्तान के अंदर गुफ्तगू होती है उसमें बहुत कम ही जो मैयत है उसका तस्करा हो रहा होता है, लोग दुनिया भर की खुराफात कर रहे होते हैं। तो आप सोचिए कब्रिस्तान तक के लोग आपको याद नहीं रखते, ये वो लोग हैं जिनके निगाह जिनमें अपनी इज्जत बढ़ाने के लिए आप अल्लाह की नाफरमानियां करते हैं, तो ये काम नहीं आने वाली, ये बीवी नहीं काम आने वाली, बच्चे नहीं काम आने वाले। वत्तकू यौमन, डर जाओ, वो सख्त तरीन दिन है, वो सख्त तरीन दिन है, अल्लाह ताला के गजब का दिन है, अल्लाह ताला के इताब का दिन है। अल्लाह ताला उस दिन वैसा गुस्सा होगा जैसा गुस्सा किसी दिन नहीं हुआ होगा, और हर फर्द को अकेले अल्लाह के हुजूर खड़े होकर के अपना हिसाब देना है, कोई उसके साथ नहीं आने वाला। वो होगा उसका नाम अमाल होगा, उसका नाम अमाल उसके हाथ में दिया जाएगा और उससे कहा जाएगा इकरा किताब, पढ़ो अपनी किताब, ये तुम्हारी किताब है, ये तुमने तसनीफ की है, तुम इसके ऑथर हो। हर इंसान एक किताब लिख रहा है अपनी, हर इंसान एक किताब का ऑथर है, और वो किताब कौन सी, उसका नाम है अमाल। आपकी जबान से जो जो निकल रहा है वो लिखा जा रहा है। मायल फिदु मिन कौलिन इल्ला लदैही रकीब नतीब, एक लफ्ज भी नहीं निकलता जबान से मगर एक हाजिर बाश निगेबान फरिश्ता लिख रहा है, जो अमल कर रहे हैं लिखा जा रहा है। सारी चीजें अल्लाह ताला डॉक्यूमेंटेशन करा रहे हैं उसकी, वो कयामत के दिन पकड़ा दी जाएंगी। इकरा किताब, पकड़ो किताब अपनी और पढ़ो इसको। कफा बिनफ्सिकल यौम अलैक हसीबा, आज हिसाब करने के लिए तुम खुद काफी हो, कोई तुम्हारा हिसाब करने नहीं आएगा, कोई तुमको एक जर्रा नेकी का देने के लिए बाहर नहीं आएगा, एक एक नेकी महंगी हो जाएगी, वहां कोई किसी को फायदा नहीं पहुंचा सकेगा। हर किसी को अकेले अल्लाह के हुजूर खड़े हो रहे हैं, कितना खतरनाक वो मरहला होगा। बस क्या कुरान मजीद ये चाहता है कि आप उस मरहले से डरें जब अल्लाह के सामने अकेले खड़ा होना है, कोई मदद करने नहीं आएगा, अकेले अल्लाह मदद करने वाला होगा। अल्लाह ताला ने फरमाया फअम्मा मन खाफ मकाम रब्बी वनहा नफ्स अनिल हवा, कि जो आदमी अल्लाह के सामने खड़े होने से डरता रहा, वो सबसे बड़ा वाकया जो हमारी जिंदगी में पेश आने वाले वो वही वाकया है, अकेले अल्लाह के सामने खड़ा होना, जब कोई सिफारिश के लिए नहीं आएगा, कोई मदद करने नहीं आएगा, कोई हिमायती नहीं आएगा, कोई दोस्त नहीं आएगा, कोई रिश्तेदार नहीं आएगा। खाफ मकाम रब्बी ही, मोमिन बंदा डरा हुआ रहता है, वो हर अमल से पहले ये सोचता है कि इस अमल का अल्लाह के हुजूर में हिसाब देना है, वो हर बात जबान से निकालने से पहले सोचता है कि इस बात का अल्लाह ताला के यहाँ जवाब देना है, एक एक लफ्ज जबान से निकालने से पहले सोचता है कि अगर इस लफ्ज पे पकड़ हो गई तो मेरा क्या हाल होगा, डरता है। अम्मा मन खाफ मकाम रब्बी, आदमी इसलिए हर हर मरहले पे अपना एहतिसाब करता रहे कि उसने कितना कमाया, क्या नेकी अल्लाह ताला के हुजूर में उसने भेज दी है, क्या इतनी नेकियां हो गई हैं कि वो अल्लाह से तवक्को करे कि नेकियों के बदले में अल्लाह उसके गुनाह माफ कर देगा। हाँ, वल्तन जो नफ्स मा कद्दमत लिगद, हर नफ्स को चाहिए कि वो देखते रहे उसने कल के लिए क्या आगे बढ़ाया है।
ये घड़ी महशर की है, तू अरसे महशर में है, पेश कर गाफिल अमर अगर कोई दफ्तर में। कितनी प्यारी बात की अल्लाह इकबाल ने की, अगर मान ले कि ये आज वक्त, इसी वक्त आज, आज की तारीख में, आज 7 जो है मार्च की तारीख है, आज अगर मेरी मौत हो जाए तो जो मर गया उसकी कयामत तो शुरू हो गई, यानी जो हमको आमाल का की मोहलत दी गई है वो तो बस मौत तक की दी गई है, मौत के बाद तो फिर आमाल की मोहलत नहीं मिलने वाली, मौत के बाद जजा की जिंदगी शुरू हो जाने वाली है। और हमको नहीं पता कि हमारी जिंदगी की मुद्दत कितनी है, हमको मोहलत कितनी मिली है, हो सकता है आज का दिन हमारी मौत का दिन, तो आज अगर मैं मर जाऊं उसी वक्त, इसलिए बात सलफ क्या करते थे, मम्मा तफकत कामत कयामत हूँ, जो मरा उसकी कयामत तो शुरू हो गई, तो आज अगर मेरी मौत हो जाए तो मैं अल्लाह के यहाँ क्या इतने अमाल मेरे हो गए हैं कि मैं अल्लाह ताला के यहाँ कामयाब हो जाऊंगा। ये घड़ी महशर की है, समझ लें कि आज की घड़ी ही कयामत की है। तू अरसे महशर में है, पेश कर गाफिल अमल अगर कोई दफ्तर में, क्या तुम्हारे दफ्तर में, मतलब कितनी नेकियां तुमने कर ली कि तुमको लगता है कि अल्लाह ताला तुमको बख्श देगा। वो देखिए बनी इसराइल के 3 लोगों से, उन लोगों ने अपने एक एक अमल को अल्लाह ताला के हुजूर में पेश करके, उससे वसीला लगा करके अल्लाह से दुआ की ना, आप सोचें आज हम गार में बंद हो जाएं किसी उसी बनी इसराइल के लोगों की तरह, क्या हमारे पास कोई एक ऐसी नेकी है जैसी उन लोगों ने 3, मैं वाकई की तफसील में नहीं जा रहा, आप लोगों में अक्सर लोगों को पता होगा, क्या हमारे पास कोई ऐसी नेकी है कि हम वो एक नेकी का वसीला लगा करके बोल दें कि अल्लाह ताला हमारी ये नेकी है और गार का दरवाजा थोड़ा सा हिल जाए। अगर नहीं है तो हो, मैं नहीं कह रहा कि आप में से किसी के पास नहीं है, लेकिन ये फिक्रमंदी की बात है। आप सोचें गार का दरवाजा हिलाने के लिए भी अगर कोई नेकी हमारे पास वसीले के तौर पे लगाने के लिए ना हो, तो जन्नत अल्लाह ताला से तलब करना, जहन्नम से पनाह मांगना, ये तो बहुत बड़ी बात है। वत्तकू यौमन, डरते रहो, यानी कुरान मजीद में इससे पहले भी आपको बता चुका हूँ, कुरान मजीद सिर्फ ये नहीं चाहता कि आप कयामत पर ईमान लेकर के आ जाए, इस तरह की आयतों में अल्लाह ताला ये चाहता है कि तुम्हारे अंदर वो खौफ, वो अंदेशा, वो फिक्रमंदियां वो पैदा हो दी के अंदर, डर आए। नहीं, ईमान वाला बंदा दुनिया के अंदर उसकी आख मतलब एक मुसलसल अलामत की वो डरा हुआ रहता है, उसको जन्नत की बशारत दे दी जाए तो भी वो डरा हुआ रहता है। सहाबे किराम को देखे ना, अशरे मुशरा, हजरत अबू बकर का क्या मकाम, हजरत उमर का क्या मकाम, उस्मान अली, इतने बड़े बड़े मकाम के सहाबा, लेकिन डरे हुए रहते थे। तो डरते रहना है, नेकियां करके डरते रहना ईमान वाले की अलामत है, और गुनाह करके भी ना डरना ये मुनाफिकीन की अलामत है, फासिकीन की अलामत है कि गुनाह करके भी बेफिक्र रहते हैं, और ईमान वाला बंदा नेकियां करके भी फिक्रमंद रहता है कि पता नहीं नेकियां कबूल होंगी कि नहीं, ये नेकियां जन्नत तक ले जा सकेंगी कि नहीं अल्लाह ताला की रहमत से, ये नेकियां जहन्नम से बचा सकेंगी कि नहीं अल्लाह की रहमत से। तो वत्तकू यौमन, डरो उस दिन से, कब, जब कोई नफ्स किसी नफ्स को ना कोई फायदा पहुंचा सकेगी ना नुकसान पहुंचा सकेगी। वला युक्बल मिन्हा शफाअ, और कोई सिफारिश भी वहां पर कबूल नहीं होगी, यानी एक तो ये कि कोई नफ्स तुमको फायदा पहुंचाने के लिए नहीं आएगी कोई अल्लाह ताला के मुकाबले में, और फिर ये कि कोई शफाअत अल्लाह ताला के यहाँ कबूल नहीं होगी, कोई शफाअत कबूल नहीं होगी, कोई सिफारिश अल्लाह ताला के यहाँ कबूल नहीं होगी, यानी कोई शख्स सिफारिश का एक तरीका क्या होता है, यानी दुनिया में बहुत तरह की सिफारिशें होती हैं। एक सिफारिश ये होती है ना कि मैं मान लीजिए बादशाह है, बादशाह जो है वो किसी मुजरिम को सजा देना चाहता है, लेकिन उसके किसी वजीर ने आकर के उस मुजरिम के लिए सिफारिश कर दी। अब बादशाह ये सोच रहा है कि इस वजीर का मेरे यहाँ बड़ा मकाम है, बड़ा मर्तबा है, ये मेरे बड़े काम आता है, अगर मैंने इसकी सिफारिश नहीं कबूल की तो इसको बुरा लग जाएगा, इसको बुरा लग गया और इसके दिल में मेरे खिलाफ कोई बात आ गई तो फिर ये जो है वो जो मेरी नुसरत और तायीद करता है और इसकी वजह से जो मेरी शान और शौकत बाकी है वो शान और शौकत मेरी खत्म हो जाएगी, तो मेरे वज़रा हैं, इन वज़रा की वजह से मेरा शान, मेरा मर्तबा, मेरा मकाम बुलंद होता है, अगर इन वज़रा की, इन मेरे साथियों की, इन मेरे वजीरों की अगर मैं सिफारिश कबूल नहीं करूंगा तो इनकी शान और शौकत ही से तो मेरी शान और शौकत कायम है, मेरी सल्तनत के पाए इन्हीं के कंधों पर रखे हुए हैं, अगर अपने कंधे हटा लें तो मेरी सल्तनत गिर जाएगी, तो उस मजबूरी में वो किसी वजीर की सिफारिश कबूल कर लेता है। जाहिर सी बात है अल्लाह ताला क्या ऐसी सिफारिश तो कबूल नहीं होगी, अल्लाह ताला की सल्तनत इतनी अजीम है वो किसी की मोहताज नहीं है, दुनिया के सारे इंसान अगर दुनिया के सबसे बदतरीन नाफरमान की तरह नाफरमान हो जाए, अल्लाह की शान और शौकत में, अल्लाह की सल्तनत में, अल्लाह की कुदरत और ताकत में जरा बराबर कमी नहीं आने वाली। तो ये जो सिफारिश होती है जिसको जो है मैंने 3 किस्में यहाँ पर आप लोगों के लिए लिखी है कि इसको कहते हैं शफाअत वजाहत,
वजाहत वाली, यानी क्योंकि मेरी सल्तनत और मेरी शान व शौकत इन मेरे वजीरों से कायम है, तो अगर मैं इनकी सिफारिश नहीं करूंगा, इनकी सिफारिश कबूल नहीं करूंगा, तो मेरी शान व शौकत में कमी आ जाएगी। ऐसी सिफारिश अल्लाह ताला क्या कोई नहीं कर सकता, ना किसी की सिफारिश कबूल होगी, क्योंकि अल्लाह की सल्तनत किसी पर डिपेंड नहीं है। एक होती है शफात मोहब्बत। शफात मोहब्बत का मतलब ये कि मैं किसी से इतनी मोहब्बत करता हूँ कि उसकी मोहब्बत के मतलब उसकी मोहब्बत के हाथों में मजबूर होकर के उसकी सिफारिश कबूल करूं, उसकी नाफरमानी की का बोझ मैं नहीं उठा सकता, यानी उसको उसको नाखुश करने का बोझ मैं नहीं उठा सकता। मेरा कोई वजीर है और उसने किसी मुजरिम के हक में सिफारिश कर दी है, अब उस मुजरिम को मैं सजा देना चाहता हूँ, लेकिन अब मैं उससे बड़ी मोहब्बत करता हूँ, अगर मैं उसकी बात नहीं मानूंगा तो नाराज हो जाएगा, तो उसकी नाराजगी में मोल नहीं ले सकता। उसकी नाराजगी से बचने के लिए मैं उसकी सिफारिश कबूल कर लेता हूँ और एक ऐसे मुजरिम को जिसको मैं सजा देना चाहता था उसको छोड़ देता हूँ। ये भी शफात अल्लाह ताला क्या नहीं होगी, ना शफात वजाहत है ना शफात मोहब्बत अल्लाह ताला क्या है, क्योंकि अल्लाह ताला गनी है, अल्लाह ताला बेनियाज है, अल्लाह ताला किसी की जरूरत नहीं है, किसी की मोहब्बत की किसी की इताअत की जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला ने बंदों को पैदा किया है, उनको इताअत इबादत का हुक्म दिया है, उसको मोहब्बत को मोहब्बत का हुक्म दिया है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अल्लाह ताला बंदों की मोहब्बत या इताअत का मोहताज है ना। शफात का ये गलत तसव्वुर जो लोगों के आ गया है कि किसी का मकाम अल्लाह का इतना बुलंद है कि वो चाहेगा तो झगड़ करके अल्लाह ताला से जो है वो किसी की सिफारिश करा लेगा। ये जो एक अवामी तसव्वुर बहुत सारे लोगों के है कि मैं फला बाबा का मुरीद हूँ, फला पीर के हाथ पे बैत हूँ, तो वो पीर मुझको जहन्नम से बचा लेंगे और अल्लाह ताला कोई उनके मोहब्बत के हाथों मजबूर है, और यह वो है कि वो अल्लाह ताला के उनका इतना बड़ा मर्तबा है कि अल्लाह ताला के यहाँ वो कुछ भी करा सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला मजबूरी में किसी की शफात कबूल नहीं करेगा, ना अल्लाह ताला किसी की वजाहत और उसके मकाम और मर्तबे की वजह से अल्लाह ताला मजबूर है, ना अल्लाह ताला किसी की मोहब्बत के हाथों मजबूर है। दुनिया में ये सिफारिशें होती हैं, अल्लाह की ऐसी सिफारिश नहीं होगी। ये आखिरी शफात है, शफात बिल इज़्न। शफात बिल इज़्न का मतलब ये होता है कि मान लीजिए बादशाह है, बादशाह के दरबार में कोई मुजरिम पकड़ के लाया गया, उससे कोई गलती सरजद हो गई है, बादशाह को भी समझ में आ रहा है कि भाई ये बंदा अपनी फितरत के एतबार से मुजरिम नहीं है, इससे गलती हो गई सरजद, अब कानून के एतबार से तो इसको सजा देनी चाहिए, लेकिन अपने असल फितरत के एतबार से कोई आदि मुजरिम नहीं है, इसको माफ कर देना चाहिए, ये माफ होने का हक रखता है, मुस्तहिक है कि इसको माफ कर दिया जाए, लेकिन अब क्योंकि वो आईन के खिलाफ हो गया है, अदालत में जो कवानीन है उसके खिलाफ हो गया है, तो अल्लाह ताला जो है वो बादशाह जो है वो किसी को इजाजत दे देता है अपने वजीरों में से कि तुम अगर इसकी सिफारिश करना चाहो तो कर सकते हो, तो सामने वाला उसकी सिफारिश कर देता है, तो जिसने सिफारिश की उसका भी मकाम बुलंद हो जाता है, उसको भी एजाज मिल जाता है सिफारिश करने का, और जिसके हक में सिफारिश की गई उसको भी माफ कर दिया जाता है। तो ये सिफारिश अल्लाह ताला के यहाँ काम आएगी, ये शफात अल्लाह ताला के काम आएगी। तो मुतलक ये नहीं किया, मुतलक जो है वो शफात कबूल ही नहीं होगी, शफात कबूल होगी लेकिन किसके लिए, जो जिसको शफात और सिफारिश की इजाजत दी जाएगी वो सिफारिश करेगा और उसके हक में सिफारिश करेगा जिसके लिए सिफारिश की इजाजत दी जाएगी, यानी अल्लाह ताला वाकईतन उस बंदे को माफ करना चाहेगा तो अल्लाह ताला किसी नबी को या अंबिया को या किसी नेक बंदे को इजाजत दे देगा कि तुम इनके हक में सिफारिश कर सकते हो, और अल्लाह ताला उनकी सिफारिश कबूल करके सिफारिश करने वालों का भी मकाम बुलंद कर देगा और इस बंदे को भी अल्लाह माफ करना देगा। ये मजबूरी वाली शफात नहीं है, ये तो वो है कि अल्लाह ताला ने फला बंदे को चाहा कि उसको माफ कर दिया जाए उसके अपने आमाल उसके अपने किरदार की वजह से, तो उस माफी के लिए अल्लाह ताला ने एक वसीला ये बना दिया कि कोई सिफारिश करेगा तो अल्लाह उसको माफ फरमा देगा। तो कुरान मजीद में दोनों तरह की आयतें, इसलिए बाज लोग जो है वो एक तो एक गलत फहमी में ये मुब्तला हो गए कि हर जो है वो कोई भी, यानी एक जो हमारे यहाँ तसव्वुर सिफारिश का वलियों के हवाले से और नबियों के हवाले से ये है कि बस हम जो भी गुनाह करें करते रहें, बस फला क्योंकि फला पीर के हम मुरीद हैं और फला के हाथ में हमने बैत की है और फला हमारे शेख हैं तो हम अब आज़ाद हो गए हैं, अब हम कोई भी गुनाह करें शिर्क करें कुफ्र करें कुछ नहीं, बस उनसे बैत है तो वो हमको हर हाल में, यानी गोया के लोगों ने जो है वो जमातें बना करके रखी हुई कि फला मुरीद किए पार्टी फला शेख किए पार्टी हैं और फला पीर किए पार्टी हैं और कयामत के दिन गोया किए सब अपनी पार्टियां लेकर के आएंगे और अल्लाह ताला के जोर पर आजाद करा देंगे। वहां तो अंबिया तक को जबान हिलाने की इजाजत नहीं होगी, अल्लाह इजाजत ना दे तो फरिश्ते अंबिया सब खामोश बैठे हुए होंगे, कोई छोटा मोटा दिन नहीं होगा। वला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान वकाल सवाबा, वहां पर तो कोई बोल भी नहीं पाएगा जब तक के रहमान इजाजत ना दे, और वो भी फिर वो सही बात ही बोलेगा, वो दुरुस्त बात ही बोलेगा।
तो ये जो एक वलियों के हवाले से हमारे यहाँ एक तसव्वुर आ गया कि वली तो भाई वो है कि वो बस अल्लाह ताला के इतने चहेते और महबूब है कि वो बस जिसको चाहेंगे उसको जहन्नम से बचा लेंगे, और क्योंकि हमने उनके हाथ पर बैत कर लिए तो उनका दामन पकड़ करके हम मचल जाएंगे। हाँ, ये सब नहीं चलने वाला वहां पर। वहां तो हर इंसान डरा हुआ होगा, हर इंसान अपनी नफ्सा नफसी का आलम होगा, इंसान अपनी नफ्स के बारे में परेशान होगा। वहां कौन किसकी सिफारिश करने के लिए, और कौन सा ऐसा पीरों का ऐसा जमघटा लगा हुआ होगा कि वो जो है वो अपने अपने मुरीदों को निकलवा रहे होंगे जहन्नम से। गलत तसव्वुर सिफात है। तो ये जो है कि वो बास लोगों को अल्लाह ताला इजाजत देगा। अल्लाह ने कुरान में फरमाया यौमैदिन ला तनफउ शफा इल्ला मन अजिना लहुर रहमान वरदिया लहु कौला, कि उस दिन किसी को शफात, किसी की शफात नफा नहीं पहुंचाएगी। फमा तनफउहुम शफातु शाफीन, एक जगह और जगह फरमाएगी सिफारिश करने वालों की सिफारिश फायदा नहीं पहुंचाएगी। तो यौमैदिन ला तनफउ शफा, उस दिन किसी की शफात फायदा नहीं पहुंचाएगी, मगर अल्लाह ताला ने इसकी इस्तिस्ना कर दिया, एक्सेप्शन दे दिया। किन लोगों को? मन अजीन लहु रहमान, सिवाय उन लोगों के जिनको रहमान इजाजत देगा। वरब दिया लहु कौला, और उनके कौल से राजी हो जाएगा, यानी इजाजत के बाद शफाअत फायदा पहुंचाएगी। तो यहाँ पे जो अल्लाह ताला ने फरमाया इस आयत के अंदर कि ला युक्बल मिन्हा शफा, ये महदूद है, ये किन लोगों के लिए? उन लोगों के लिए जिनको इजाजत नहीं होगी, उनकी शफाअत फायदा नहीं पहुंचाएगी। बाकी कुरान की दूसरी आयतों से ये पता चलता है कि कुछ लोगों को अल्लाह ताला इजाजत देगा, वो सिफारिश करेंगे, और कुछ लोगों के लिए इजाजत देगा जिनके लिए सिफारिश की जाएगी। सूरह बकरा में आयतुल कुर्सी में आप पढ़ते हैं मंजल्लदी यशफाउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, कौन है जो उसके यहाँ सिफारिश करे मगर ये कि वो इजाजत दे दे, जब वो इजाजत देगा तो सिफारिश की जाएगी। जिसके लिए इजाजत देगा मशफूल हो शाफे, और मशफूल हो शाफे भी वो होगा जो अहल होगा जिसको इजाजत दी जाएगी, यानी जो सिफारिश करेगा, और मशफूल हो जिसके लिए सिफारिश की जाएगी वो भी अल्लाह ताला इजाजत देगा कि तुम फला फला बंदे के लिए ही सिफारिश कर सकते हो। वला यशफाउना इल्ला लिमन इर्तजा, और वो सिफारिश नहीं कर सकेंगे मगर वो जिसके लिए अल्लाह ताला राजी हो जाए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सिफारिश करेंगे, अंबिया भी सिफारिश करेंगे, लेकिन कब? जब अल्लाह इजाजत देगा। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत वजाहत के साथ जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान की आयत नाजिल हुई अंजिर अशीरतकल अक्रबी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने करीबी लोगों को डराइए, तो अल्लाह के नबी ने लोगों को जमा किया और फरमाया या माशर कुरैश, ऐ कुरैश की जमात इश्तरू अनफुसकुम, नेकियां करके अपने आप को खरीद लो, यानी अपने आप को जहन्नम से बचा लो। ला उग्नी अनकुम मिनल्लाहि शैआ, मैं अल्लाह के यहाँ तुमको कुछ भी बेनियाज नहीं कर सकूंगा, कोई फायदा नहीं पहुंचा सकूंगा। या बनी अब्द मनाफ, ए अब्द मनाफ के खानदान वालों, मैं तुमको अल्लाह के यहाँ कोई तुम्हारे काम नहीं आऊंगा। ए अब्बास इब्ने मुत्तलिब, मैं अल्लाह के यहाँ तुम्हारे कोई काम नहीं आऊंगा। ए सफिया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी, मैं अल्लाह के यहाँ तुम्हारे कोई काम नहीं आ सकूंगा। ए फातिमा बिनते मोहम्मद, सलीनी माशीती मिन माली, मेरे माल में से जो चाहिए वो अभी मांग लो। ला उग्नी अनकी मिनल्लाहि शैआ, कयामत के दिन में तुम्हारे कोई काम नहीं आ सकूंगा। यानी अगर कोई बंदा अल्लाह ताला के अल्लाह के रसूल सल्लम की सिफारिश के हल्के में नहीं आ सका अपने अमाल की वजह से, तो फिर वो काम नहीं आ सकता, अल्लाह के नबी सब उसके भी काम नहीं आएंगे। हाँ, जब अल्लाह ताला इजाजत देंगे, जिन लोगों के लिए इजाजत देंगे उनको अल्लाह के रसूल सल्लम सिफारिश उनकी करेंगे। मसलन बहुत मशहूर हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह के नबी फरमाया सही मुस्लिम की रिवायत है, लिकुल्लि नबीयिन दावतुन मुस्तजाबा, हर नबी की एक मकबूल दावत होती है, यानी एक दुआ होती है जिसको अल्लाह ताला कबूल करेगा। हर नबी को अल्लाह ताला ने एक मौका दिया कि तुम ऐसी दुआ करो जो रिजेक्ट नहीं की जाएगी। फताअज्जला कुल्लु नबीयिन दावता, तो हर नबी ने अपनी दावत दुनिया ही में मांग करके जल्दी से उसको मांग ली दुनिया ही के अंदर। वइन्नी खतबअतु दावती, और मैंने अपनी दुआ को रोक करके रखा है, छुपा करके रखा है। ये हमारे नबी रहमतुल आलमीन है, और कितनी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत से मोहब्बत है, इसका अंदाजा लगाइए कि हर नबी को मौका दिया गया कि कोई दुआ करो, अल्लाह ताला तुम्हारी दुआ रिजेक्ट नहीं करेगा। सारे नबियों ने दुआएं कर दी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में दुआ नहीं की, अल्लाह के नबी ने दुनिया में उस दुआ को बचा करके रखा है, रोक करके रखा है। शफाअतन लि उम्मती यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन मैं उस दुआ को क्या कहाँ पे यूज करूंगा? अपनी उम्मत की शिफात के लिए उसका इस्तेमाल करूंगा। क्या? फय्यना इलतुन इंशा अल्लाहु मम्माता मिन उम्मती ला युश्रिकु बिल्लाहि शैआ, तो ये क़यामत के दिन मेरी सिफारिश किन को मिलेगी? मेरी उम्मत के उन लोगों को मिलेगी जिन्होंने अल्लाह के साथ शिर्क नहीं किया होगा। तो कितने खुश नसीब है वो लोग जो मोहम्मद पर ईमान लाए और तौहीद के रास्ते पर चले। क़यामत के दिन अल्लाह ताला उनको प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश से नवाजेगा।
अल्लाह ताला हम सबको भी खुश नसीब अपने बंदों में से फरमाएं जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश नसीब होगी। अल्लाह ताला हम सबको भी शिर्क की इस गलाजत से बचाए जिसकी गलाजत में पड़ जाने के बाद बंदा कितना बड़ा महरूम है कि वो रहमतुल्लिल आलमीन की सिफारिश से महरूम हो जाएगा, रहमतुल्लिल आलमीन उसको सिफारिश उसके लिए नहीं करेंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरी ये सिफारिश, मेरी ये शफात किनको मिलेगी, मम्मा तमीन उम्मती, मेरी उम्मत के उन लोगों को जिनकी मौत हुई इस हालत में कि ला युश्रिकु बिल्लाहि शैया, वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करते थे। हदीस भी है वो होती तो शफात, अल्लाह ताला ने मुझको शफात अता फरमाई है। तो इन हदीसों से और आयतों से ये बात पता चलती है कि जो कुरान मजीद की आयत है ला युक्बल मिन्हा शफा, ये आम नहीं है बल्कि ये खास है उस शफात के मुतालिक जिसकी इजाजत नहीं होगी। बाकी इजाजत के दायरे में अल्लाह ताला के रह करके अल्लाह ताला जिस बंदे को चाहेगा जिससे चाहेगा सिफारिश करेगा। अब सिफारिश भी जो है वो तीन तरह के लोगों को इजाजत होगी सिफारिश करने की। पहली सिफारिश अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खास शफात, यानी शफात का बाब बहुत वसी है, इसके बहुत सारे मबाहिस है, मैं बहुत मुख्तसर में कोशिश करता हूँ कि इसको समेट दूँ क्योंकि ये पहली मरतबा इस तरह का मौजू आया है कुरान मजीद में, फिर ये मौजू और जगहों पर भी आएगा। कुछ सिफारिश तो जो है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खास है, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा वो सिफारिश और कोई नहीं करेगा। उसमें अशफातुल उज़्मा सबसे बड़ी सिफारिश जो होगी वो ये कि अल्लाह ताला फैसला करने की, अल्लाह ताला से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे कि हिसाब किताब शुरू किया जाए, यानी जो वो मौकिफ होगा कयामत के दिन का और वो जो लोग हैरान और परेशान होंगे उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से सिफारिश करेंगे कि अल्लाह ताला फैसले का जो एक प्रोसीजर है जो लोगों के दरमियान आमाल के हिसाब किताब करने का वो शुरू किया जाए। लोग जब हश्र की हौलनाकियों से परेशान होकर के और वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखेंगे तो अल्लाह के नबी अल्लाह ताला से चाहेंगे, अल्लाह ताला से सिफारिश करेंगे कि अब लोगों का हिसाब किताब शुरू किया जाए। तो वह हिसाब किताब शुरू करने के लिए जो सिफारिश होगी वो सिर्फ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होगी, वो और किसी को सिफारिश का वो हक नहीं मिला है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सिफारिश मिलेगी, करेंगे अल्लाह के नबी जन्नत वालों के लिए सिफारिश, यानी अल्लाह के नबी फरमाते हैं अना अव्वलुन नासी यशफाउ फिल जन्ना, कि मैं ही सबसे पहला शख्स हूँ जो जन्नत के मामले में सिफारिश करेगा। और वो सिफारिश अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैसी होगी, वो सिफारिश अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी होगी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत के दरवाजे पर आएंगे और जो उसको खोलेंगे यानी उसको खोलने का तलब करेंगे कि दरवाजा जन्नत का खोला जाए, तो जो जन्नत का दारोगा है वो पूछेगा मन अंत कि तुम कौन हो, जो जन्नत का दरवाजा खुलवाना चाह रहा है तुम हो कौन। फ़क़ूल मोहम्मद, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मैं कहूँगा कि मैं मोहम्मद हूँ। फ़क़ूल, तो वह शख्स जो जन्नत का दारोगा होगा जन्नत का दरबान होगा वो कहेगा बेका उमिर तो लाअफ़तहु लिअहदिन क़ब्लक, कि मुझे आप ही के बारे में हुक्म दिया गया है कि आपसे पहले मैं किसी के लिए जन्नत का दरवाजा ना खोलूं। तो जन्नतियों को जन्नत में जाने के लिए जन्नत का दरवाजा अल्लाह के नबी सल्लम खुलवाएंगे, तो ये जन्नत का दरवाजा जन्नतियों के लिए खुलवाने की सिफारिश भी अकेले अल्लाह के नबी सब करेंगे क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लम के अलावा किसी को इजाजत नहीं होगी कि वो जन्नत का दरवाजा खुलाए। तो एक शफात उज़्मा ये अल्लाह के नबी के साथ खास है, वो शफात उज़्मा वो अल्लाह के नबी सल्लम के अलावा कोई शफात नहीं करेगा। दूसरा अहले जन्नत का दरवाजा खुलवाने की सिफारिश वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे। तीसरी एक खास शफात है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो क्या है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चाचा के लिए अबू तालिब के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे। हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल से फरमाया हल नफाता अबा तालिब बिशैइन फइन्नहु काना यहूतु वयग़ज़बु लक। अब्दुल्लाह बिन अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल से पूछा कि अल्लाह के रसूल क्या आप अबू तालिब के लिए भी कुछ सिफारिश करेंगे, आपके आपकी किसी आप कोई फ़ायदा उनको पहुंचाएंगे, क्योंकि वो तो आपकी हिफाजत किया करते थे और आपके लिए लोगों पर गुस्सा हुआ करते थे, आपकी इतनी मदद की। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं हाँ, वो दोज़ख़ में ज़हज़ा मिनन नार, जो सबसे छोटा सा एक दोज़ख़ का यानी जहां काफिरों के लिए जो दोज़ख़ बनाई गई है उस दोज़ख़ का जो सबसे हल्का एक जगह होगी जहां पर सिर्फ टखनों तक आग पहुंच रही होगी वहां उनको डाला जाएगा। वलौला अना लौला अना लकाना फि दरक अस्फली मिन النار, और अगर मेरी सिफारिश ना होती तो उनको जहन्नम के सबसे निचले तबके में डाला जाता, यानी उनको डाला जाता सबसे निचले तबके में, पर मेरी सिफारिश से उनको सिर्फ जहन्नम के उस तबके में डाला जाएगा जहां पर जहन्नम की आग सिर्फ टखनों तक पहुंच रही होगी। और दूसरे हदीसों में आता है कि उनको जहन्नम के जूते पहनाए जाएंगे यगली दिमाग को, जिनसे उनका दिमाग खोलेगा। तो ये क्योंकि अल्लाह के नबी हमके चाचा कुफ्र की हालत में मरे थे और कुफ्र की हालत में मरने वाले के लिए असलन सिफारिश नहीं है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लम की सिफारिश इतना काम आएगी अपने चाचा के हक में कि वो जहन्नम के निचले दर्जे में डाले जाने के बजाय
जहन्नम के उस दबके में दर्जे में डाले जाएंगे जहां टखने तक की आग पहुंच रही होगी, हल्का सा एक परत होगी आग की, उसमें ही वो डाले जाएंगे, लेकिन वो अजाब भी अल्लाह ताला का बहुत शदीद है और वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। तो एक शिफात वो है जो सिर्फ अल्लाह के नबी सल्लम करेंगे, इन शिफातों में कोई भी अल्लाह के नबी सल्लम के साथ शरीक नहीं है। दूसरी शफात वो है जो सिर्फ अंबिया करेंगे, यानी उसमें आम लोग वो शफात नहीं करेंगे, वो सिर्फ अंबिया करेंगे। और वो कौन सी शफात है कि वो जो पुल सिरात जिसको हम कहते हैं ना सिरात, जब उसको लोग पार कर रहे होंगे वहां पर किसी को भी बोलने की इजाजत नहीं होगी। वला यतकल्लमु यौमैदिन इल्ला रुसुल, अल्लाह की फरमाती कि उस दिन सिर्फ रसूलों को बोलने की इजाजत होगी, और वो रसूल जो है वो दुआ करेंगे अल्लाहुम्म सल्लिम सल्लिम, अल्लाह ताला बचा ले, अल्लाह ताला बचा ले। तो ये वो शफात है जो सिर्फ अंबिया को हासिल है, अंबिया के अलावा कोई ये शफात नहीं करेगा। और तीसरी शफात जो है वो अहले ईमान भी करेंगे, फरिश्ते भी करेंगे, उसमें सब बहुत सारे लोग शामिल है, अल्लाह के नबी भी करेंगे, देगर अंबिया भी करेंगे, अहले ईमान भी करेंगे, हत्ता कि बच्चे भी करेंगे। जैसे बाद हदीसों के अंदर आता है कि वो जो जिसके बच्चे की मौत हो जाती है, जो है जनीन में जो उसकी मौत हो जाती है, बच्चा पैदा होती है मर जाता है, तो वो भी शिफात करेगा अपने माँ बाप के लिए। बल्कि बाज़ रिवायतों में आता है कि वो जो है वो अपनी जो पेट पर जो उसके वो नाल लगी हुई होती है उससे वो घसीट करके अपने माँ बाप को जहन्नम में लेकर के जाएगा, तो वो भी सिफारिश होगी। लेकिन वो सिफारिश जो है वो फिर इसमें जाहिर सी बात है ये सिफारिश जो है वो अलग अलग तरह की होगी, ये सिफारिश जो है वो अलग अलग तरह की होगी। ये सिफारिश जो है वो कभी कुछ जो है वो ऐसे लोगों के लिए होगी जो जहन्नम में जाने का जिनका हुक्म हो चुका होगा तो उनको जहन्नम में ना डाला जाए, जन्नत में दाखिल कर दिया जाए, ये भी सिफारिश होगी। और कभी सिफारिश इस बात की होगी कि जहन्नमियों को जो है वो जहन्नम में डाल दिया गया तो उनको जहन्नम से निकाल दिया जाए, जन्नत में दाखिल कर दिया जाए, इसकी सिफारिश की जाएगी, ये भी सिफारिश अल्लाह के यहाँ पे कबूल होगी। और बास जन्नतियों के बारे में सिफारिश होगी कि जन्नत में उनके दर्जात बुलंद किए जाए। तो ये बहुत सारे अलग अलग, यानी फरिश्ते भी सिफारिश करेंगे, अंबिया भी सिफारिश करेंगे, बच्चे भी सिफारिश करेंगे, उलमा भी सिफारिश करेंगे, और अल्लाह ताला खुद अपने तौर पे भी, यानी बहुत सारे लोगों की सिफारिश से उनको जहन्नम में निकाला जाएगा। उसके बाद कुछ लोगों को अल्लाह ताला बगैर सिफारिश के अपने इख्तियार से जहन्नम से निकाल करके और फिर उनको माए हयात में डाला जाएगा और फिर उसके बाद उनको जन्नत में दाखिल किया जाएगा। बड़ी लंबी और बड़ी प्यारी हदीस है, वो आप पढ़ सकते हैं। तो बहरहाल शफात का एक ये तसव्वुर है। अब शफात के मामले में लोग जो है ना वो दो हिस्सों में तकसीम हो गए। कुछ लोगों का तो मामला ये कि उन्होंने शफात का तसव्वुर ऐसा कर दिया कि गोया कोई भी गुनाह करो बिल्कुल आजाद रहो, बस फला बाबा के हाथ पे बैत कर लो, वही हमको बचा लेंगे, हमको कोई नेकी करने की जरूरत नहीं है। ऐसी बात नहीं है। जिन बंदों को अल्लाह ताला मुंतखब करेगा कि इनके लिए सिफारिश की जाए, वो अल्लाह ताला उनको माफ करना चाहेगा उनके किरदार और उनके अमाल की वजह से। यानी ऐसा होता है ना कि एक बंदा जो है, एक तो आदमी कुफ्र शिर्क करने वाला और एक बंदा वो नमाजी है, वो रोजा करता है, उसने उम्रे की है, वो हज करता है, वो तौहीद पर है, वो बहुत सारी नेकियां करता है, लेकिन उसने गुनाह भी किए। अब उसका गुनाह जो है वो उसकी नेकियों पे गालिब आ गया, वो जहन्नमी हो गया। अब जाहिर सी बात है इस बंदे को उस बंदे के बराबर तो नहीं किया जा सकता जो दीन को बिल्कुल छोड़ करके रखा हुआ है, कुफ्र शिर्क में मुब्तला है। तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है जिन लोगों को मुंतखब किया जाएगा और जिनके बारे में इजाजत दी जाएगी कि इनके लिए सिफारिश कर सकते हैं आप, वो अपने उस सिफारिश का हक भी जो उनको दिया जाएगा उनकी नेकियों की वजह से, उनके इखलास की वजह से, उनके ईमान की वजह से, उनके अमाल की वजह से। तो कोई सोचे कि मैं ईमान और अमल से बिल्कुल बेगाना हो जाऊं और फिर मैं बस सिफारिश की बुनियाद पर ही चला जाऊंगा जन्नत में, ऐसा नहीं होगा। वो जो सिफारिश की इजाजत मिलेगी जिसके लिए, वो भी उसके अमाल की वजह से उसको उसके लिए इजाजत मिल जाएगी, उसकी सिफारिश तुम कर सकते हो। तो एक तरफ तो लोग इस जो है इंतहा पर चले गए, एक एक्सट्रीम ये चला गए लोगों के अंदर कि बस कुछ भी करो बस अल्लाह के यहाँ सिफारिश हो जाएगी, हम आजाद हो जाएंगे। दूसरा एक्सट्रीम जो है बाज़ गुमराह फिरके हैं, मुतज़िला हैं, खवारिज हैं और इसी तरह से मुर्जिया हैं, उन्होंने सिरे से शिफात ही का इनकार कर दिया। जैसे खवारिज हैं और मुतज़िला, वो तो क्योंकि खवारिज जो है वो अहले कबायर के इस बात के कहें कि अहले कबायर हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेंगे, तो वो कहते हैं कबायर को जो इन्होंने कबायर का इर्तिकाब किया है उनके हक में किसी की सिफारिश नहीं होगी। इसी तरह से मुर्जिया जो है वो भी कहते हैं कि किसी ने अगर गुनाह का काम किया है तो क्योंकि वो तो मानते नहीं कि वो जहन्नम में जाएगा, तो उसको भी जो है वो सिफारिश का इनकार करते हैं। और अहले सुन्नत का जो अकीदा है वो दोनों के बीच का है कि सिफारिश होगी लेकिन अल्लाह ताला की इजाजत के दायरे में होगी। फरमाया उस दिन से डरो, वत्तकुयोमन ला तज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया, उस दिन से डरो जब कोई नफ्स किसी नफ्स को फायदा नहीं पहुंचाएगी ना नुकसान से बचा सकेगी। वला युक्बल मिन्हा शफा, और किसी की शफात कबूल नहीं की जाएगी। वला युखज़ मिन्हा अदल, और किसी से उसका बदला, अदल का मतलब होता है ऐसी चीज जो किसी सजा के बदले में ली जाती है। फिदाउन वईवज़ यअदुलु बिही अनिल अज़ाब, यानी कोई ऐसा फिदिया या कोई ऐसा जुर्माना जिसके बदले में उसको अजाब से निजात दे दी जाए। हाँ, कंपनसेशन जिसको हम बोलते हैं, बेल बोलते हैं, है ना, कि इतना पैसा लेकर के जो है उसको बेल दे दी गई, तो वहां पर बेल नहीं दी जाएगी। यानी आदमी क्या देगा अल्लाह ताला के हुज़ूर, तो देने के लिए उसके पास होगा भी नहीं,
और अगर जमीनों आसमान में जो कुछ है सब भी दे देगा तो भी अल्लाह ताला के अजाब से वो अपने आप को नहीं बचा सकेगा। अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लज़ीन कफरू, जिन लोगों ने कुफ्र किया, वमातु, और उनकी मौत हुई, वहुम कुफार, इस हालत में कि वो काफिर थे, फला युक्बल मिन अहदिही मिल्उल अर्दी ज़हबन वलव इफ्तदा बिह, तो अगर वो जमीन भर करके भी सोना दे दें तो अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा अगर उसको फिदिये में दे दे वो। उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है, वमा लहुम मिन नासिरीन, और कोई उनकी मदद करने वाला नहीं होगा। तो दुनिया में ये होता है कि हमने कोई बहुत बड़ा जुर्म किया, हर जुर्म के हिसाब से एक अमाउंट होता है कि इस जुर्म का इतना अमाउंट है, इतना अमाउंट आप भर करके जुर्माना दे करके, अदल का मतलब होता है बराबरी, यानी अदल कहते हैं ना बराबर करने को, यानी जिस हिसाब से गुनाह था उतने अमाउंट का पैसा आपने दे करके बराबर कर लिया, तो उतना पैसा आपने दे दिया तो आप छूट गए। तो ऐसा वहां पर कोई एवज, कोई फिदिया, कोई मुआवजा, कोई बेल, कोई कंपनसेशन वहां पर नहीं चलेगी। इन्नल्लज़ीन कफरू लौ अन्न लहुम मा फिल अर्ज़ि जमीअ, जिन लोगों ने कुफ्र किया अगर उनके लिए सारा जो कुछ जमीन में सब उनका हो जाए, वमिस्लू माहु, और उससे उस जैसा और भी हो उनके पास, लियफ्तदू बिही मिन अज़ाब यौमिल क़ियामति, ये सब वो क्या करें क़यामत के दिन के अज़ाब से बचने के लिए फिदिये में दे दें, एवज में दे दें, मा तुक़बल मिनहुम, तो उनका वो फिदिया कबूल नहीं किया जाएगा, वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब, युबस्सरूनहुम यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी। आप देखें बाज मरतबा ये भी होता है ना कि पैसा हम देते हैं, बाज मरतबा अरबों में ये होता था कि भाई अपनी जान के बदले कोई और जान दे दे, जैसे ग़ज़वे बद्र में हुआ था ना कि जो लोग ग़ज़वे बद्र में मुशरिकीन में से खुद नहीं जा सके उन्होंने अपने गुलामों को भेज दिया। कितना खतरनाक मंजर होगा ये, आप देखें, एक तो ये है तसव्वुर ना कि यानी बंदा जो है वो अपने माँ बाप को देख के भागेगा, अपने भाई और अपनी बीवी को देख के भागेगा। यहाँ सूरत हाल ये है, यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी, मुजरिम तमन्ना करेगा, यवद्दु चाहत करेगा, शदीद चाहत, यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी, मुजरिम चाहेगा कि काश वो फिदिये में दे देता, मिन अज़ाब यौमिज़िन भी बनी, अल्लाह के अज़ाब से बचने के लिए अपने बच्चे को, यानी अपने बच्चे को, बच्चे से कितनी मोहब्बत होती है, हाँ बंदे को दुनिया में तो ये होता है कि बच्चे को कोई तकलीफ हो तो माँ ये बोल देती कि ये तकलीफ मुझको लग जाए, मेरा बच्चा बन जाए, इतना बच्चे से मोहब्बत होती है, यानी बच्चे की तकलीफ जिस दर्द में आदमी को मैं मुब्तला कर देती है, आदमी सोचता है कि मेरा बच्चा बच जाए उसके बदले में वो तकलीफ मुझको लग जाए, पर वो अजाब क़यामत कैसा शदीद होगा कि मुजरिम तमन्ना करेगा कि मेरे बच्चे को फिदिये में ले ले अल्लाह, मुझको मत जहन्नम में डाल अल्लाह, मेरे बच्चे को जहन्नम में डाल दे, वसाहिबतिही वाखी, अपनी बीवी को देगा फिदिये में, अल्लाह ताला मेरी बीवी को डाल दे मेरे बदले जहन्नम में, मेरे भाई को डाल दे मेरे बदले में जहन्नम में, वफसीलतिही अल्लती तुवी, और उसकी वो रिश्तेदार जो दुनिया में उसको पनाह देते थे उनको कहेगा कि अल्लाह ताला मेरे बदले इनको जहन्नम में डाल दे, वमन फिल अर्ज़ी जमीअन, और जमीन में जो भी है सबको जहन्नम में डाल दे अल्लाह, सुम्मा युंजी, बस मुझे निजात दे दे। आदमी ये तमन्ना करेगा, यानी वो अजाब ऐसा शिद्दत वाला होगा कि अपने आप को बचाने के लिए अपने बच्चे तक को वो राजी होगा कि इसको भी जहन्नम में डाल दो, बीवी को, भाइयों को, खानदान वालों को सबको डालो, बस मैं बच जाऊँ, लेकिन वहां पर कोई फिदिया कबूल नहीं होगा, वहां कोई बदला कबूल नहीं होगा, वहां ये नेकियां काम आएंगी, छोटी छोटी नेकियां, कभी नेकियों की तरफ दिल माइल ना हो तो आप ये सोचें कि ये नेकियां ही बाकियातुन सालिहा, यही बाकी रहने वाली, ये नेकियां ही बाकी रहने वाली है। कभी सुन्नतों की तरफ ऐसा होता है ना, फर्ज पढ़ लेते हैं, सुन्नत पढ़ने का दिल नहीं होता है, शायद ये सुन्नतों में किया गया अमल ही अल्लाह की बारगाह में हमको जहन्नम से बचा ले। तो सुन्नतें हम छोटी छोटी, हमारे यहाँ सुन्नतें लोग सुन करके सोचे, सुन्नत का मतलब ही समझ लिया लोगों ने कि इसको नहीं करना है, तो सुन्नत छोड़ दो, सलफ जो है वो सुन्नतों को तलाश करते थे ताकि उन पर अमल किया जाए, हम सुन्नत पता चल जाते, सुन्नत है तो हम छोड़ देते हैं, अरे सुन्नत छोड़ दो, सुन्नत का मतलब होता है हमारे यहाँ वो चीज जिसको छोड़ देना चाहिए, भाई सुन्नत बंदे के फराइज में जब कमी होगी तो सुन्नतों से उसकी कमी को पूरा किया जाएगा। तो कभी सुन्नत पढ़ने का दिल ना करे ना तो ये सोचे छोटी छोटी सुन्नतें ही, बल्कि कोई भी नेकी छोटी नहीं होती ना, या तो मुहक्किरात जुनूब, अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, एक तो फरमाया कि गुनाहों को हल्का मत समझो, और एक जगह फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ला तहकीरन मिन المعروف شيء, किसी भी नेकी को हकीर मत समझो। छोटी छोटी नेकियां जो है ना, आज हम छोटी नेकी समझते हैं, किसी से मीठी बात बोल देना, किसी से को से मिल करके मुस्कुरा लेना, जब मुसलमान मुसलमान को देख करके मुस्कुराए, अल्लाह ने फरमाया कि ला तहकीरन मिन المعروف شيء ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق, तुम अपने भाई से जो मुस्कुरा करके मिलते हो इसको भी हकीर मत समझो। यानी कयामत के दिन इंशाअल्लाह ताला हमारे नामे आमाल में, नेकियों में, वो बहुत सारी मुस्कुराहटें होंगी जो हम अपने भाइयों को पेश करते हैं,
तबस्सुम का फी वजही अखीका सदका, तुम्हारा अपने भाई को देख करके मुस्कुराना भी सदका है। तो हम जो भाई को देख करके मुस्कुरा देते हैं, सामने वाला खुश हो जाता है सोच करके मेरा भाई मुझसे मिलकर खुश हुआ है, इसको भी यकीन मत समझो। एक एक नेकी वहां पे काम आएगी, कोई नहीं देने वाला होगा वहां पे, बीवी बच्चे कोई देने वाला होगा। तो कभी अगर नवाफिल की तरफ तवज्जो ना हो तो सोचना चाहिए कि मैं ये कर लूं यही बाकी रहने वाला है, बीवी बच्चे नहीं बाकी रहने वाले, बीवी बच्चे नहीं काम आने वाली, नेकियां बाकी रहने वाली। और किसी गुनाह का हल्का मत समझो, वहां पे पता नहीं या को मुअक्करात ज़ुनूब अलग फरमाया कि जो छोटे छोटे हकीक समझे जाने वाले गुनाह हैं उनसे बचो, ये गुनाह हमारी नेकियों को बाज मरतबा ओवरटेक कर लेंगे। तो वहां पर देने के लिए कुछ नहीं होगा, वहां पे बस ये नेकियां होंगी ये गुनाह होंगे, ये गुनाह अगर भारी पड़ गए नेकियों पर तो जहन्नम में जाना पड़ेगा। इसलिए अल्लाह के नबी ने एक हदीस के अंदर फरमाया मन कानत लहू मज़लमतुन लिअखीही मिन इर्ज़िही औ शैउन, कि किसी आदमी के ऊपर अगर किसी भाई ने किसी दूसरे भाई पर जुल्म किया है या उसकी कोई इज्जत पे कोई हमला किया है तो दुनिया ही में उससे वो आजाद हो ले, माफी मांग ले, जो भी उसका बदला है वो दे दे। कबला मिनहुल यौम कबला अन ला यकूना दीनारुन वला दिरहम, उस दिन से पहले जिस दिन में दीनार भी नहीं होगा दिरहम भी नहीं चलेगा। हाँ सारी नोटबंदी हो जाएगी उस जमाने में, कयामत दिन नोटबंदी होगी, सब नोटबंदी, वहां कोई करेंसी नहीं चलेगी, वहां दीनार भी नहीं चलेंगे, वहां दिरहम भी नहीं चलेंगे, वहां कौन सी नहीं क्या चलेगा। इन कान लहू अमलुन सालिहुन उखिज़ मिन्हु बिक़द्री मज़लमतिही, वहां पर एक करेंसी चलेगी नेक आमाल की करेंसी। तो अगर किसी पर जुल्म किया है तो उसके जुल्म के बकद्र उसकी नेकी ले ली जाएगी। उन्हें कितने जुल्म हमसे होते, किसी पर तोहमत लगा देना, किसी की चुगली कर देना, किसी की इज्जत पे हर्फ डाल देना, किसी के बारे में बदगुमान हो जाना, कितना आम हमने समझ लिया। इनसे उनसे इनकी बातें उनसे फेरना, उनकी बातें इनसे करना, लोगों के ऐप टटोलना, लोगों के मामलात में दखलंदाजी करना, उनकी प्राइवेसी को तोड़ना, कितने हमसे गुनाह सरजद होते हैं। इनके बदले हमको क्या करना पड़ेगा, कयामत के दिन जब हिसाब किताब होगा तो अपने आमाल इसके बदले में देने पड़ेंगे। इनकी चुगली की थी चलो इनको इतनी नेकियां दे दो, इनका माल खाया था इनको इतनी नेकियां दे दो, इनके बारे में झूठ बोला था इतनी नेकियां दे दो, इनके बारे में बदगुमानी की थी इनको इतनी नेकियां दे दो, वहां सिर्फ एक करेंसी चलेगी नेक आमाल की करेंसी, वही बांटनी पड़ेगी। इसलिए इसके अंदर आता है ना कि एक आदमी पहाड़ों की तरह नेकियां लेकर के आएगा, व्या थी खदशत महादा, लेकिन किसी को गाली दी होगी, गजा फहाजा, किसी पे तोहमत लगाई होगी, अक्ल माल हाजा, किसी का माल खाया होगा, सफा का महाजा, किसी का खून बहाया होगा, यू तहादा मिन हसनाती वहादा मिन हसनाती वहादा मिन हसनाती, तो इसकी नेकियां लेकर के तकसीम कर दी जाएंगी। इसलिए बचो इस बात से कि ये नेकियां जो है ना वो सब बांट दी जाएंगी अगर गुनाह किए होंगे तो। وَإِلَّمْ تَكُنْ لَهُ حَسَنَاتٌ أُخِذَ مِنْ سَيِّئَاتِ صَاحِبِهِ فَحُمِلَ عَلَيْهِ, और अगर नेकियां नहीं होंगी उसके पास तो इसके गुनाह लेकर के जिन पर जुल्म किया था दूसरे उस पर लाद दिए जाएंगे, मजलूमों के गुनाह जालिम पर लाद दिए जाएंगे, तो वहां कोई फिदिया नहीं काम आएगा। वला हुम मुनसरून, और ना उनकी मदद की जाएगी। यहाँ पे भी देखिए हुम जो है वो मुनसरून पे मुकदम लाया गया, हालांकि हुम की जमीर यूनसरून के अंदर पाई जा रही थी, और मैंने बताया कि वो जो जिस चीज को मुकदम कर दिया जाता है या वो इसको लाने की जरूरत नहीं थी, वैसे अगर यूनसरून कह देते तो भी माना होता कि उनकी मदद नहीं की जाएगी, लेकिन जब हुम ले आया गया तो इसकी ताकीद के लिए लाया गया कि यही लोग होंगे जिनकी कोई मदद नहीं की जाएगी, यानी दूसरों की मदद होगी, अल्लाह जिनकी मदद करना चाहेगा उनकी मदद करेगा, पर इनकी तो कोई मदद नहीं होगी। वला हुम मुनसरून, तो हुम तकदीम कर दी गई और यूनसरून को फेले मजहूल के तौर पर लाया गया, तो इससे ये बताना मकसूद है कि इनकी कोई मदद नहीं करेगा, ना अल्लाह इनकी मदद करेगा ना लोग इनकी मदद करेंगे, और इनकी तो कोई मदद नहीं करेगा। हाँ जो अहले ईमान होंगे अल्लाह ताला उनकी मदद भी करेगा, उनको सीधा रास्ता भी दिखाएगा, उनको रोशनी भी अता फरमाएगा, उनको नेमतों से भी नवाजेगा। आगे अल्लाह ताला जो है वो तकरीबन 10 नेमतें अल्लाह ताला जो है वो याद दिला रहे हैं बनी इसराइल को। अल्लाह फरमा रहे हैं वइज नज्जैनाकुम मिन आलि फिरऔन यसूमूनकुम सूअल अज़ाब युज़बिहूना अबनाअकुम वयस्तहयूना निसाअकुम वफी ज़ालिकुम बलाउन मिन रब्बिकुम अज़ीम। अल्लाह ने फरमाया याद करो इस जो है उसको, इससे पहले क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा था वस्कुरु, उसी से उसी पर इसको अज़ किया गया कि याद करो उस वक्त को भी, इस नज़ैनाकुम जब हमने तुमको निजात दी, यानी क्योंकि ये इनके बाप दादों को निजात दी गई थी और ये अपना रिश्ता अपने बाप दादों से ही जोड़ते थे, इनको जो फख्र और गुरूर था वो उन्हीं नेमतों की वजह से था जो इनके बाप दादों को अता की गई थी, इनको जो घमंड था वो इसी वजह से था कि हमारे बाप दादा इतने बड़े थे, तो इनको याद दिलाया जा रहा है कि तुम्हारे बाप दादों पर अल्लाह ने एहसान भी कैसे किए थे। फरमाया इस नज़ैनाकुम मिन आलि फिरऔन, नज़ैना अंजैना, अंजैना से अलग है नज़ैना, यानी खूब अल्लाह ने बेहतरीन निजात दी तुमको, जबरदस्त निजात दी, मुकम्मल निजात दी, किससे
मिन आली फिरौन, फिरौन के आल से। आल का मतलब क्या होता है? आल का मतलब होता है फिरौन की कौम, फिरौन का फौज। तो फिरौन की फौज से, फिरौन की कौम से, जिसमें खुद फिरौन भी शामिल था, उससे अल्लाह ताला ने तुमको बचाया। अब ये बनी इसराइल का फिरौन से क्या ताल्लुक, कहां से बनी इसराइल, यानी आप असलन ये देखें तो अभी जो मैंने आपको तारीख बताई उसमें तो ये था ना कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो दो औलादे थी, दो बच्चे उनके थे, उसके अलावा भी बच्चों का जिक्र आया, लेकिन नबियों में दो बच्चे थे, एक हजरत इसहाक और एक हजरत इस्माइल। तो हजरत इस्माइल को तो मक्का में उन्होंने बसा दिया था और हजरत इसहाक को शाम में बसाया था। फिरौन जो था वो मिस्र का था। अब ये शाम के रहने वाले मिस्र कहां से पहुंच गए? हाँ, यानी असलन तो फिर बनी इसराइल शाम के रहने वाले थे, हजरत इसहाक को शाम में बसाया, हजरत याकूब की पैदाइश शाम में हुई, और फिरौन तो असलन मिस्र के बादशाहों का लकब हुआ करता था। तो फिरौन से बनी इसराइल का ये ताल्लुक कैसे बना, यानी फिरौन के कब्जे में कैसे चले गए लोग, फिरौन के गुलाम कैसे बन गए बनी इसराइल, बताइए, कोई जवाब दीजिए। बहुत दिनों से आपसे सवाल नहीं किया गया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने में है ना, वो पूरा वाकया अगर हजरत यूसुफ का आपने पढ़ा है तो आपको पता होगा कि हजरत याकूब की फिर औलाद हुई हजरत यूसुफ, फिर हजरत यूसुफ जो है उनके भाइयों को हसद हो गया हजरत यूसुफ से, तो उनको ले जाकर के कुएं में डाल दिया, फिर कुएं से उनको कुछ कबीले वालों ने निकाल करके मिस्र में बेच दिया, मिस्र में वो एक बड़े वजीर के घर में उनकी परवरिश हुई, तरबियत हुई, फिर वहां पर एक अजीज मिस्र की बीवी ने उनको बहकाना चाहा, और जब वो बहकावे में नहीं आए तो उनको जेल में डाल दिया। जेल में डाले जाने के बाद जो है वो फिर बादशाह ने ख्वाब देखा, ख्वाब की ताबीर जब उन्होंने बता दी तो बादशाह खुश हो गया, फिर बादशाह ने उनको एक बड़ी जो है वजारत अता कर दी, और फिर वो जब अपना अनाज बांटने लगे और अनाज का जो वजारत थी वो उनको मिल गई, तो जब उनके भाई लोग आए तो फिर सारे वाकयात हुए, और फिर भाइयों को पता चला कि जो है ये यूसुफ वही है जिसको हमने कुएं में डाल दिया था। फिर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बुला लिया अपने भाइयों को और हजरत याकूब को, और फिर ये इस तरह से जो बनी इसराइल थे जो असलन शाम के रहने वाले थे वो आकर के मिस्र में बस गए। तो ये पूरा एक तारीख है। अब क्या हुआ, फिर हजरत यूसुफ को बादशाह बने, हजरत यूसुफ के बाद नस्ल में बनी इसराइल की नस्ल में बादशाह चली, लेकिन फिर उन्होंने अल्लाह के अहकाम को पसे पुश डाल दिया, और वो जो है वो दुनिया के ऐशो इशरत में ऐसे मगन हो गए कि अल्लाह ताला के अहकाम को भूल गए। तो फिर वो जो एक वहां का असलन मिस्र का जो खानदान था वो कब्ती खानदान, उसने जो है वो बगावत की, और बगावत करने के बाद वो हुकूमत पर काबिज हो गया, इख्तदार में आ गया, और फिर उसने बनी इसराइल को अपना गुलाम बना लिया, और यहीं से बनी इसराइल की गुलामी का दौर शुरू हुआ। तो फिरौन जो है वो जो कब्ती खानदान था असलन मिस्र का, यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के नहीं थे बल्कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने, यूसुफ अलैहिस्सलाम जिस जमाने में जिस बादशाह के दौर में मिस्र में गए थे और उनके भाई लोग भी आकर के बस गए थे, वो बादशाह जो चरवाहे किंग हेक्सोस किंग जिनको कहा जाता है, वो भी असलन मिस्र के नहीं थे, वो भी असलन शाम के थे, और इसी वजह से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उस बादशाह ने इतना करीबी किया था क्योंकि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उसी के इलाके के थे। तो बहरहाल फिर वो यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है उनके नस्ल से एक बादशाहों का एक सिलसिला चला, लेकिन जब बनी इसराइल अल्लाह ताला की नाफरमान हुई तो फिर वो जो मकामी आबादी के लोग थे उन्होंने एक बगावत की, बगावत करके वो इख्तदार पे काबिज हो गए और बनी इसराइल को अपना गुलाम बना लिया। यहाँ से बनी इसराइल की गुलामी का दौर शुरू हुआ। अल्लाह फरमा रहे हैं, इज्जत ना तुम याद करो, हमने तुमको आले फिरौन के जुल्म से निजात दी, ये सुमूनकुम सुअल अजाब, जिन्होंने तुम पर बदतरीन किस्म का अजाब लाद करके रखा हुआ था, ये सुमूनकुम जो यानी असल में तो साइन जो है वो चरवाहे को कहा जाता है, और उसमें जैसे जिम्मेदारी को उठाने के मानक पाए जाते हैं, तो वह कि तुम पर उन्होंने डाल दिया था बदतरीन किस्म का अजाब। क्या करते थे वो, युजब्दीहूनकुम, वो बुरी तरह से तुम्हारे बच्चों को ज़बह कर देते थे, उनके गले काट देते थे। यानी एक ज़बह होता है, यहाँ पे तस्बीह आया है, तशदीद के साथ आया है, तो तशदीद में जब जो है ना शिद्दत के माने पाए जाते हैं, यानी यज़बहून अबनाकुम नहीं कहा, युज़बिहून अबनाकुम कहा, कि तुम्हारे बेटों को, तुम्हारे यहाँ जो औलाद नरीना होते थे, जो लड़के होते थे, उनको वो बदतरीन तरीके से ज़बह कर दिया करते थे। वयस्तहयून निसाअकुम, और तुम्हारी औरतों को वो जिंदा छोड़ देते थे। फी ज़ालिकुम बलाउन मिन रब्बिकुम अज़ीम, और इसमें तुम्हारी रब की तरफ से बहुत बड़ी आजमाइश थी। तो ये बनी इसराइल के लोगों के साथ आले फिरौन ने, क्योंकि ये जो है जमाने तक के मिस्र की जमीन पर इख्तदार में रहे थे, और फिरौन को और उसके खानदान वालों को इस बात का डर था कि अगर बनी इसराइल में मर्द ज्यादा रहेंगे तो ये भी फिर बगावत कर सकते हैं हमारे खिलाफ, तो इस बगावत को कुचलने के लिए, ताकि इनके अंदर कोई बगावत, इतने मर्द रहे ही ना इस कौम के अंदर, कबीले के अंदर, की कभी ये बगावत के लायक इनकी ताकत आ जाए, क्योंकि बगावत अगर होगी तो जाहिर सी बात है वो मर्दों की तरफ से होगी, औरतें तो बगावत नहीं कर सकती हैं,
तो इसलिए लड़कों को ये कत्ल कर दिया करते थे, ये बात उल्मान ने लिखी है। बाज एक जो है वो गालिबन इसराइली रिवायात से बाद मुफस्सिरीन इमाम कुर्तुबी वगैरह ने एक बात नकल की है कि फिरौन ने कोई ख्वाब देखा था और उस ख्वाब में उसने देखा था कि बनी इसराइल में कोई एक बच्चा पैदा होने वाला है जिसको जो है जो उसके इख्तदार को ख़त्म कर देगा। तो इस वजह से वो कोई बच्चा पैदा होता था, कोई लड़का जब पैदा होता था तो फिरौन उसको कत्ल करवा देता था। उसके काहिनों ने उसको बताया था कि बनी इसराइल में एक बच्चा ऐसा पैदा होगा जो तुम्हारे इख्तदार को ख़त्म कर देगा। लेकिन ये जो आमतौर पर लोग तफसीर में जो है ना, खासतौर पर बनी इसराइल का वाकया बयान करते हुए, बहुत सारे मुफस्सरीन जो है वो इस तरह की बातें बयान कर देते हैं, लेकिन वो ये वजाहत नहीं करते कि ये चीज़ें इसराइलियात में से, यानी इसराइलियात में से, यानी वो किताब, वो चीज़ें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताई हैं। अलबत्ता जो बनी इसराइल से जो नबियात मरवी हैं उनकी तरफ से जो नरेशन हुए हैं फिरौन के ज़माने के ज़माने के, तौरात में है, इंजील में है, उनकी तारीख की किताबों में है, तो वहाँ से मुफस्सरीन उठा करके जिक्र कर देते हैं। बहुत सारे उर्दू के मुफस्सरीन खासतौर पर जो वीडियो मैंने बहुत सारे लोगों की देखी, वो उसमें वजाहत करते कि ये बात हदीस के अंदर नहीं है कि फिरौन ने कोई ख्वाब देखा था, या कोई ऑथेंटिक जो है वो कुरान हदीस में नहीं है, ये बात इसराइली रिवायात से मरवी है। और मैंने जब शुरू में आप लोगों को उलूम तफसीर के हवाले से कुछ बातें आप लोगों के सामने रखी थी, उसमें बताया था कि वो इसराइली रिवायात जो कुरान की आयात से डायरेक्ट नहीं टकरा रही है उनको हम जिक्र कर सकते हैं, हाँ उनको हम जिक्र कर सकते हैं। अगर वो कुरान की आयात से टकरा रही तो हम उनकी तकजीब कर देंगे, और अगर कुरान या हदीस की किसी बात से नहीं टकरा रही तो हम उसकी तकजीब नहीं करेंगे ना तस्दीक करेंगे, लेकिन उसको बयान कर सकते हैं। और अगर कुरान की आयात से या अल्लाह के नबी की हदीसों से दोनों में मुमासलत पाई जा रही है तो हम उसकी तस्दीक करेंगे क्योंकि वो कुरान के मुआफिक है। तो ये बात गालिबन इसराइली रिवायतों में ये बात आई है कि फिरौन ने कोई ख्वाब देखा था, फिर उसके काइनों से उसने मालूम किया कि कोई एक लड़का पैदा होने वाला है जो तुम्हारी हुकूमत को और तुम्हारे इख्तदार को छीन करके तुमको हलाक कर देगा, तो उस खौफ की वजह से वो बच्चों को कत्ल कर देता था, लड़कों को कत्ल कर देता था। और बाज ने कहा कि लड़कों को कत्ल करने की वजह बस उनको जलील करना था, जलील करना था, यानी बदतरीन अजाब है, नहीं बल्कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जब वो बेसब के बाद भी उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को डराया कि इनके बच्चों को मार डालो और इनकी औरतों को जिंदा रखो, तो जलील करता था उनको, इतना बदतरीन अजाब को उनको शिकार करके रखा हुआ था। बहरहाल तो फरमाया कि यसूमुनकुम वफीदालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम, और इसमें तुम्हारी रब की तरफ से बहुत बड़ा इम्तिहान था तुम्हारे लिए। फिज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम, बला का मतलब होता है आजमाइश। अब ये जालिकुम से क्या मुराद है कि इसमें तुम्हारे लिए इम्तिहान था, तो किस चीज में इम्तिहान था? तो कुछ मुफस्सिरीन ने कहा कि तुम्हारे निजात दिए जाने में इसमें इम्तिहान था, यानी अल्लाह ताला ने तुमको निजात दे दी, ये तुम्हारे लिए इम्तिहान था कि अल्लाह ने एक नेमत तुमको दी, फिरौन के जुल्म से तुमको बचा लिया, उसकी फौज से तुमको बचा लिया, तो तुम इस नेमत का शुक्रिया अदा करते हो कि नहीं करते हो, पर तुम उस इम्तिहान में फेल हो गए। यानी अल्लाह ने तो तुमको बचाया फिरौन के जुल्म से, इतनी बदतरीन हालत से तुमको निकाल करके लाया, बजाय इसके कि तुम इस नए निजात के बदले में अल्लाह की शुक्रगुजारी करते, मौजूद बनकर के जिंदा रहते, जैसे ही तुमने वो समंदर पार किया तुमने फौरन शिर्क का रास्ता अख्तियार किया और बुतों को पूजने लगे और तुम जो है वो बछड़े की इबादत की तरफ तुम्हारी तवज्जो चली गई। तो बला से मुराद निजात है, बाज़ लोगों ने कहा कि ये जो निजात देना है ये उनकी तरफ से आजमाइश थी, और बाज़ लोगों ने कहा कि ये जो तुमको फिरौन ने जो तुमको अजाब में मुब्तला करके रखा हुआ था ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान था, यानी इसमें बड़ा इम्तिहान था तुम्हारे लिए। अब ये क्योंकि इम्तिहान जो है वो नेमतों में भी होता है और इम्तिहान जो है वो अजाब में भी होता है, अल्लाह ने फरमाया रब्बुकुम बिल खैर व शर फितना, इस तरह की आयत है, अगर खैर गालिबन पहले शर बाद में, कि हम तुमको आजमाएंगे खैर और शर के जरिए से, कभी खैर देकर के अल्लाह आजमाता है, कभी शर के जरिए अल्लाह आजमाता है। तो ये बला जो है वो दोनों चीजें हो सकती हैं, फिरौन से निजात दिया जाना ये भी आजमाइश था, और फिरौन जो तुमको मुसीबत में उसने मुब्तला करके रखा था अजाब में वो भी तुम्हारे लिए आजमाइश था। निजात में आजमाइश ये थी कि तुम अल्लाह का शुक्र करते, और मुसीबत में आजमाइश ये थी कि तुम सब्र से काम लेते। तो अल्लाह ताला की तरफ से ये बड़ा इम्तिहान था तुम्हारे लिए, मिन रब्बिकुम मिन रब्बिक तुम्हारे रब की तरफ से अजीम, ये अजीम जो है वो बला की सिफत है कि तुम्हारे रब की तरफ से ये बड़ा इम्तिहान था तुम्हारे लिए, लेकिन तुम क्या हुए इस इम्तिहान में फेल हो गए। वही फरक ना बिकुम उल बहरा, और जब हमने समंदर को तुम्हारे लिए चीर दिया दो टुकड़ों में बांट दिया, ये भी अल्लाह ताला की तरफ से एक बड़ा जो है इनके लिए नेमत थी। यानी जब ये फिरौन के फौज से भाग करके गए हैं तो अल्लाह ताला इनका पीछा करते हुए फिरौन आया, और पूरी तफसील आपको पता है कि अल्लाह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो घबरा गए, पीछे फिरौन का लश्कर था, साथ में बनी इसराइल, वो हजरत मूसा पे तो तानाजनी करने लगी कि तुमने हमको बड़ी मुसीबत में डाल दिया। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि तुम अपनी लाठी मारो, जब लाठी मारी
तो समंदर दो हिस्सों में तकसीम हो गया, समंदर दो हिस्सों में तकसीम हो गया, बीच से रास्ता बन गया। अल्लाह ने फरमाया कि दोनों जो हिस्से थे समंदर के वो बिल्कुल जैसे पानी के टीले हों, पहाड़ जैसे पहाड़ियां होती है पानी की, तो टीलों की तरह बन गई नीचे से खुश्क, याबिस का लफ्ज़ गालिबन आयत के अंदर आया, एकदम सूखा हुआ रास्ता बन गया और वो उससे पार कर गए। और जब फिरौन उसको पार करने लगा तो अल्लाह ताला ने उसको आपस में मिला दिया और फिरौन उसमें आग हो गया। और ये सारा वाकया आशूरा के दिन पेश आया, 10 मुहर्रम को पेश आया। तो फरमाया वही फरखना बिकुम अलबहरा, ये कितना बड़ा अल्लाह का इनाम था कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए समंदर को दुरुकुरों में बांध दिया। वो अग़रकना आला फिरऔन, और अल्लाह ताला ने फिरऔन को, यानी हमने फरखना, हमने एक बार अल्लाह ताला जो है वो हम वाला जो एक लहजा है ना, नहीं अल्लाह ताला तो वाहिद है, वाहिद का इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन जब अल्लाह ताला अपने लिए जमा का सिगा इस्तेमाल करता है तो वो ताज़ीम के लिए होता है, हमने तुम्हारे लिए समंदर को दो टुकड़ों में बांध दिया और तुमको निजात दी। वग़रकना आला फिरऔन, और फिरऔन और उसकी कौम को गर्काब कर दिया पानी में। तो अंतुम तंज़ुरून, जबकि तुम देख रहे थे, यानी एक तो तुमको निजात देना भी अल्लाह ताला की नेमत है और फिरौन को गर्क करना भी अल्लाह की नेमत है, और फिर ये कि तुम्हारी आंखों के सामने गर्क किया, यानी ये एक ज्यादा बड़ी नेमत है। एक तो दुश्मन को अल्लाह ताला ने सजा दे दी और तुम्हारी आंखों के सामने सजा दी, तो ये और बड़ी नेमत हो गई। तो ये अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है, समंदर दो टुकड़ों में तकसीम हुआ और ये मौजजा हुआ है, हम इस पर ईमान रखते हैं। गर्चे जो है हमारे यहाँ मुफस्सिरीन की एक बहुत बड़ी तादाद है उसको तस्लीम नहीं करती, सर सैयद खास तौर पर जो है वो इसका इनकार करते हैं, वो कहते हैं वो जो हाई टाइड लो टाइड हुआ था बस, यानी वो लो टाइड हुआ तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कौम वाले निकल गए और उसके बाद हाई टाइड हो गया, क्योंकि उनके हिसाब से जो एक नेचुरल कॉसेस हैं, जो एक फितरत है, उसको साइंस जो है वो तस्लीम नहीं करती कि समंदर दो हिस्सों में तकसीम हो सकता है। तो उनके ज़माने में साइंस जो है वो अपने आगाज के मरहले में था, तो उन्होंने इनकार कर दिया उसका। बाद के ज़माने में गालिबन हमीदुन फराई साहब ने भी इनकार किया है, बाज़ लोगों ने कहा कि वो कोई समंदर दो हिस्सों में तकसीम नहीं हुआ था बल्कि तेज़ हवाएं चली थी और उन तेज़ हवाओं की वजह से जो है वो एक रास्ता बन गया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि भाई वो रास्ता बन भी जाए तो अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि वो सूखी जगह से निकल गए, बिल्कुल वो रास्ता जो है वो सूखा हुआ था, और अगर हवाएं तेज चल रही थी तो हवाओं के तेज चलने से अगर पानी दो हिस्सों में तकसीम हो जाएगा तो वो जो इंसान उस रास्ते से पार करेंगे वो भी तो उन हवाओं में उड़ जाएंगे। तो ऐसी गैर माकूल बातें की गई सिर्फ मौजजे का इनकार करने के लिए, पर हम इसका इनकार नहीं करते, हम ये मानते हैं अल्लाह ताला चाहे तो वो आपको गुलजार कर दे, अल्लाह ताला चाहे तो पानी को दो हिस्सों में तकसीम कर दे, उसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है। अल्लाह ताला ने कुछ एक असबाब बनाए हैं दुनिया के, लेकिन अल्लाह ताला उन असबाब का मोहताज नहीं कि अल्लाह ताला उनके खिलाफ नहीं कर सकता। अल्लाह चांद को टुकड़ों में बांट सकता है, अल्लाह ताला मुर्दे को जिंदा कर सकता है। तो अल्लाह ताला इस तरह के मुजजात दिखा करके अल्लाह ताला ये बंदे को ये भी पैगाम दिया जाता है कि देखो अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर असबाब रखे हैं, कॉजेस रखे हैं, मीन्स रखे हैं, लेकिन अल्लाह ताला जो इन नेचुरल जो असबाब होते हैं, इन असबाब के हाथ तो अल्लाह ताला मजबूर नहीं कि अल्लाह ताला इसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकता है। अल्लाह ताला जब चाहता है इसको तब्दील कर देता है, फिजिक्स के अपने कवानीन है, पर ये फिजिक्स की जो लॉ है अल्लाह ताला उन लॉ के हाथों मजबूर नहीं है कि फिजिक्स के लॉ है तो अल्लाह ताला बस उसके खिलाफ कुछ कर ही नहीं सकता है। तो अल्लाह ताला चाहते हैं तो अल्लाह करता है। अल्लाह ताला ने हजरत आदम को बगैर माँ बाप के पैदा कर दिया, हजरत हव्वा को बगैर किसी मर्द के पैदा कर दिया, हजरत ईसा को बगैर बाप के पैदा कर दिया। तो अल्लाह ताला जो ये फिजिकल लॉज है इन लॉज के खिलाफ भी जा सकता है, वो अल्लाह की मर्जी, अल्लाह ताला गया, अल्लाह ताला ने सब करके दिखाया है। तो इसकी इतनी लंबी तावील करने में जाना बिल्कुल कि ऐसा कैसे हो गया, वैसा कैसे हो गया, साइंस उसको नहीं तस्लीम करती है, तो मौजजा तो कहते ही उसको है जो इंसान के लिए खारिज की आदत हो। अगर कोई एक फिजिकल जो लॉज है अगर उसके दायरे में आ जाएगा तो मौजजा ही नहीं रह जाएगा। मौजजा इसको, मौजजे की तारीफ मैंने शुरू में आपको बताई थी कि मौजजा कहते हैं उसको कि जो एक फिजिकल लॉज है, जो एक उमूमी चीजें हैं, आदत के खिलाफ कोई चीज हो जाए तो उसको मौजजा कहते हैं। तो ये मौजजा था अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के लिए। अच्छा ये हुआ तभी तो इतना बड़ा मौजजा है, तभी तो उनको बयान किया जा रहा है कि बहुत बड़ी बात थी कि समंदर दो हिस्सों में तकसीम हो गया था तुम्हारे लिए। अगर सिर्फ लो टाइड और हाई टाइड वाला मामला तो ये कौन सी बहुत बड़ी नेमत होती जो याद दिलाई जाती बाकायदा बनी इसराइल को कि अरे देखो तुम्हारे टाइम पे लो टाइड हाई टाइड हो गया, तो वो तो होता ही, जवार भाटा तो होता ही रहता समंदर के अंदर। तो बहरहाल जिन लोगों ने कहा ईमान कुरान से ज्यादा साइंस पर है, और वो क्योंकि उनके दिमाग में उनको ये डर लगता है, यानी बाज मरतबा जो है ना वो अल्लाह ताला से ज्यादा कुरान मजीद का दिफा करने वाले बाज लोग बनते हैं, तो वो ये सोचते हैं कि फिर जो है साइंस तो उसको तस्लीम नहीं करता कि समंदर जो है वो दो हिस्सों में तकसीम हो जाए, तो तदबीक देने के लिए क्या करते हैं, कुरान ही का इनकार शुरू कर देते हैं। हम ये कहते हैं अल्लाह ताला के हाथ में, अल्लाह ताला जब चाहे समंदर को दो हिस्सों में तकसीम कर दे, अल्लाह ताला चांद को दो हिस्सों में तकसीम कर सकता है, अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए आग को ठंडा कर दिया, गुले गुलजार बना दिया, ये अल्लाह की मर्जी है। बहरहाल वही फर्क ना बिकुम अलबहरा, याद करो अल्लाह ताला तुम्हारे लिए समंदर को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया था, ये एहसान याद दिलाया जा रहा है बनी इसराइल को। अंजयनाकुम, और हमने तुमको निजात दी। वग़रकना आला फिरऔन, और फिरऔन को उसकी फौज के साथ
गर्ताब कर दिया, पानी में डुबो दिया। वह अंतिम जरूर मिसाल तुम अपनी आंखों से देख रहे थे, अल्लाह उसने तुम पर इतने शदीद जो है वो मजालिम ढाए, फिर अल्लाह ताला ने तुम्हारे दुश्मन को तुम्हारी आंखों के सामने अल्लाह को बर्बाद किया। अब वो जो फिरौन के गर्क होने की तफसीलात है वो इंशाल्लाह ताला आगे जब दूसरी आयतों में आएगी तो हम देखेंगे। इन्हीं आयतों पे अपने आज के दर्स का इख्तिताम करते हैं। अल्लाह ताला हम सबको अपनी जो नेमत अल्लाह ने इस उम्मत पर की है अल्लाह ताला उन नेमतों का भी शुक्राना अदा करने के अल्लाह ताला तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमको ऐसे जो है ना शुक्र बने से अल्लाह ताला हमको महफूज रखे जो अल्लाह ताला के अजाब का बाइस बनते हैं। अल्लाह ताला हमको उन लोगों के रास्ते पर चलने की तौफीक नसीब फरमाए जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ है, और उन लोगों के रास्ते पर चलने से अल्लाह को महफूज रखे जो अल्लाह के गजब का शिकार हुए और जो गुमराह हुए। ठीक है, इसी पर अपने दर्स का इख्तिताम करते हैं। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।